Jai Hind, good morning everyone. My name is Someshwar. I welcome all of you on behalf of Atopling organization to Yoga Vashishtha morning session. Namaste, main Someshwar aap sabhi ka Atopling sanstha ki taraf se Yoga Vashishtha ke subah ke satra mein swagat karta hu. Roz ki tarah aaj ke satra ki bhi shuruaat hum log 3 bar omkar ka uchcharan karke karenge. We'll begin our session by chanting om 3 times. Aaj ka apna vishay rahega Inception movie ka review aur uske upar ke prashn uttar. साइंटिफिक एंड स्पिरिचुअल रिव्यू दोनों भी पर्सपेक्टिव से हम लोग इसके अंदर देख सकते हैं। चलिए सब लोग आराम से बैठ जाए, अपने सारे जूम के पार्टिसिपेंट, अपने सारे यूट्यूब के व्यूअर्स और अपने सारे फेसबुक के व्यूअर्स, इन सभी का भी आज के सत्र में स्वागत है। लेट्स ऑल सिट कंफर्टेबली, आराम से बैठ जाए और आंखें बंद कर लें। एक साधारण सांस अंदर ले और छोड़ दे। एक गहरी लंबी सांस अंदर ले, पूरी तरह से छोड़ दे, खाली हो जाए। ओंकार उच्चारण के लिए गहरी लंबी सांस अंदर ले। Slowly and gradually you may open your eyes. धीरे धीरे अपनी प्यारी सी आंखें खोल सकते हैं। चलिए इस सत्र को भी आपके हवाले कर देते हैं। This session is over to you. यदि आपके मन में इस मूवी से रिलेटेड कुछ और भी प्रश्न हो, वैसे तो हमने सत्र को भी देखा, लेकिन और भी कुछ है, एडिशनल कुछ प्रश्न है, तो जरूर हम लोग उसको देख सकते हैं। Over to you all, जय गुरुदेव। Jai Gurudev to all of you and a very good morning. So yesterday we watched the Inception movie. That was really, really wonderful. And me watching it for the twice or the third time, I must have watched it. But it was totally different. Just as you said, you know, ki pehli baar to samajh mein bhi nahi aaya, you know, kya dream, kya kar rahe hai, kya nahi kar rahe. But now when we are reading this Yoga Vashish ki dream ke andar dream hai, dream ke andar, and everything just starts with an idea, with a thought in your mind. And where the energy flows, it grows. So that is what we could see, you know. And even who was that Cobb had made such a apni duniya bana ke baitha tha wo andar mein bhitar mein apne, you know, badi badi, you know, buildings ho ye wo sab khwab khyal sab uske andar bhitar sab kuch aise bhara hua. So I could imagine my, you know, the mind which is there within us also, how it is full of all these things what we have been storing in the memories. So one thing I wanted to ask you is, you let me know the difference between the dreams and memories. Okay, that is one question. But before that, I would like to say ki there are three levels of dreams. So what we saw there, so what that can be, the three levels, is it that Jagrat, Supna and Shishropat, or something beyond that? So that also I just wanted to know. But it is amazing, after you read the Yoga Vashishtha and you watch the movie, you know exactly, you will get it what it is. But they must have also read the Yoga Vashishtha before making this movie, isn't it? Yes. Yeah, I could feel that. And how you get stuck in your dreams then? That is so real for you. मतलब वो dream कितना हमको सच लगता है, that is more, you know, giving you that amazing thing कि how, बापरा, how can you do that, you know, मतलब ऐसे,
it was great, and how you can design your dreams also. That was also wonderful. You know, how can you take it in the different limbs and you can design your dreams and go ahead. So it was an amazing movie, amazing. So Someshwarji, do explain me the difference between the dreams and memories. And of course, the three levels of dreams also. Yeah, over to you. Okay, thank you so much, Sangeetaji. Thanks for sharing that beautiful summary in a very concise manner. So let's come back to the question. Question is here, are the dreams and memories are same? No, they are not. Dreams kya hai? Dreams is like a movie that you watch. Now, everything that you watch in a movie, for example, take an example of Inception itself. You watch this movie, Inception, first time. Have you stored everything what has been happening in the movie? We acknowledge that कि नहीं पहले तो समझ में ही नहीं आती है स्टोर कहाँ से होगी है ना तो स्टोर करने के लिए तो समझ में आना जरूरी है समझ के फिर कुछ ना कुछ वहां पे स्टोरेज कुछ तो बन जाएगा बैगेज कुछ बन जाएगा जिसको हम लोग संस्कार कहते हैं जिसको हम लोग स्मृति कहते हैं तो स्वप्न इज लाइक द मूवी एंड देन वॉट एवर यू रिमेम्बर आउट ऑफ इट इज योर मेमोरी सो दैट इज द फंडामेंटल डिफरेंस बिटवीन dream, swapna, and the memory. Means not everything that you see will translate into memory, not necessary. Now, whatever is memory is there, is that something which you have watched now, just now, or in this birth? Not necessary. It can be a baggage from the past lives also. So, wo store hote hue aate hote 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 aaya hai wo chitt mein, and it's all stored in your memory. So whatever is happening here, be it even Jagrut or be it even Swapna, both in either of the cases, it translates into memory, not necessary. Many things that you go and you see and you read, to bhool jate hum log. We don't remember that, all of that we see. And is that a curse? No, it's a blessing. If you remember everything, what has happened to you, you will have to be admitted in a mental hospital. So it is good that we forget. Forget and forgive. Nahi to fir to you will remember everything. So that becomes a problem. It's not. It's good to remember some things. It's good to forget some things as well. Both has its own importance. Dono ka bhi apne jeevan mein महत्व है कुछ चीजें याद रखो कुछ चीजों को भूल जाओ यदि आप ध्यान करने बैठते हो और चीजें आपको बॉदर करने लगती है तो यू लेट गो आपको लेट गो करना पड़ता है दिस इज एग्जैक्टली व्हाट हैपेंस विद मिस्टर कॉब वो अपनी जो पत्नी रहती है उस धर्म पत्नी को खुद तो सुसाइड कर लेती है बट उसकी जो यादें रहती है इनके अंदर ये उनको छोड़ ही नहीं पाते वो बोलते वो मेरी यादों में मैं उसको बसाए रखना चाहता हूँ इट डजंट लेट गो तो लेट गो नहीं करते तो देन व्हाट then it becomes a cause of misery. तो फिर वो दुख का कारण बन जाती है तो क्या है कि आइडिया इज दैट कि कुछ चीजें याद रखो कुछ चीजें भूल जाओ दोनों भी चीजें आवश्यक है जब जो चीजें इंपॉर्टेंट है उसको याद रखे उसको यूटिलाइज करो जो चीजें जहां पे छोड़नी है वहां पे उसको छोड़ के उसको इंपॉर्टेंस को यूटिलाइज करो बोले फ्री हो जाओ बेसिकली मुक्त हो जाओ तो सारे कॉन्सेप्ट सारे आइडिया सारे संस्कार इनसे क्या करना है आपको You have to make yourself free from all this. So that was the first questions, Jyota. Memory or Smriti or Swapna, alag alag hai. Smriti or Jagrut Avastha bhi alag alag hai. They are also different. Now coming back to the next question, ki are those dreams, are they these three levels of Jagrut, Swapna and Sushupti? So tino bhi involved hai, tino mein bhi. कैसे तो लेट अस तो जो अभी रियल इसको एक चीज को हम लोग एज अ रेफरेंस के लिए एक रियल लेना पड़ेगा बिकॉज इट मे बी रियल और इट माइट बी इवन अदर ड्रीम हु नोज बट टू स्टार्ट विथ एज एन ए वी रिक्वायर सम रेफरेंस सो व्हाट वी से दैट दे आर ऑल सिटिंग इन दैट प्लेन टेक दैट एज अ रियल वर्ल्ड कि दे आर ट्रेवलिंग इन अ एरोप्लेन दैट इज अ रियल वर्ल्ड दैट दे एग्जिस्ट देयर Physically, they, bhautik roop mein, they exist there. That is a real world.
Now, with reference to that real world, वो फिर जागृत अवस्था हुई. लेकिन जब उनको जागृत अवस्था से निकल के लेवल वन पे जाना है, तो जागृत अवस्था में लेवल वन में जा सकते हैं क्या? नहीं जा सकते. और डे ड्रीमिंग देख रहे, तो हर सब लोग एक ही डे ड्रीम देखिए, आवश्यक नहीं. यहाँ पे उनको क्या करना होता है, सब लोग एक ही ड्रीम देखिए, तो उसको उनको क्या करना पड़ता है, दे हैव टू गिव द एनेस्थीसिया. उनको दवाई पिला देते हैं, नींद की दवाई, और फिर वो सो जाते हैं और सब लोग मिलके एक ही स्वप्न देखते. ऑल ऑफ देम आर कनेक्टेड टू वन सेंट्रल सिस्टम, जो ड्रीम आरडीएन ने डिजाइन किया हुआ है. ड्रीम इज डिजाइन, बट ड्रीम में होने वाली एक्टिविटीज आर नॉट डिजाइन. आर यू गेटिंग दिस? सर्टन थिंग्स आर प्लान्ड, सर्टन थिंग्स आर सरप्राइजेस. बिकॉज मेरी ड्रीम में आप आ गए, तो कुछ चीजें जो मेरी ड्रीम में मैंने डिजाइन की वो आपको दिख रही है, बट आप उसको कैसे परसीव करते हो और उसके साथ क्या रिस्पॉन्स करते हो, क्या रिएक्ट करते हो, ये डिजाइन ही है. वी डोंट नो हाउ दैट विल बी राइट. सो वो जो समष्टि जो है, माने उस ड्रीम में उनको क्या दिखेगा, वो समष्टि इज डिजाइन. माने नाउ द आरडीएन बिकम्स द ब्रह्मदेव ऑफ द लेवल वन, लेवल टू एंड लेवल थ्री. शी हैज डिजाइन दिस वन, बट उन्होंने वहां पे जो पंचमहाभूत डाले, अग्नि डाला, ये डाला, वो डाला, वो रास्ते डाले, अभी उसने तो डिजाइन किया, बट जो कैरेक्टर उसमें घुसे, वो कैरेक्टर्स कैसे वहां पे ट्रैवल करेंगे वो डिफाइन नहीं है. तुमने रोड बना सकते हो, तो वो सामने वाला बंदा उस रोड के ऊपर से बुलेट कार से जाएगा या बस से जाएगा या कोई और पाथ लेगा, या जाते समय उसका स्पीड 2 किलोमीटर पर आवर रहेगा या 100 किलोमीटर पर आवर रहेगा, वो उस बंदे के ऊपर है. फिर वो 2 किलोमीटर पर से जाएगा तो बच जाएगा, 100 किलोमीटर से जाएगा तो एक्सीडेंट होने का चांस बढ़ जाएगा. वो किसके ऊपर डिपेंडेंट है? वो बंदे के ऊपर डिपेंड है, वो तुम कंट्रोल नहीं कर सकते हो ना. आर यू गेटिंग दिस? कि उन्होंने कैरेक्टर बना दिए, कैरेक्टर को पावर दे दिए एंड समष्टि बना ली, बट नाउ उस समष्टि में चल क्या रहा है उसके ऊपर आरडीएन का कोई कंट्रोल नहीं, राइट. एंड जो सडन चीजें जो आरडीएन ने नहीं बनाई, वो भी उस समष्टि का हिस्सा है. बिकॉज उसका अंतर्मन के जो सिक्योरिटीज वगैरह होते हैं, वो भी उसका मन भी तो है, तो वो भी तो इनको अटैक करते, जैसे अपने अंदर की सिस्टम उसको अटैक करती. तो ये तो पहले तो ये जागृत स्वप्न अवस्था वो लेवल वन, लेवल टू, लेवल थ्री ऐसा नहीं है. दैट्स अ फर्स्ट आंसर. उसके बावजूद भी जो रियल वर्ल्ड है वो जागृत अवस्था है, उसके अंदर फिर वो सोते हैं, माने सुषुप्ति अवस्था भी आ गई, बट सुषुप्ति अवस्था नहीं है. बिकॉज दे आर पुट टू, दे आर स्टॉप इन द ड्रीम लेवल, सो दे नेवर रीचेस टू द सुषुप्ति अवस्था. सुषुप्ति अवस्था में दे आर इन अ डीप स्लीप, देर इज नो ड्रीम दैट कैन हैपन इन द सुषुप्ति अवस्था. सो सुषुप्ति अवस्था इज नॉट देयर, डीप स्लीप इज नॉट देयर. वेयर आर दे? जागृत से निकल के दे एंटर इन टू द स्वप्न अवस्था. सो दोनों अवस्था गई. सो लेवल रियल के लिए लेवल वन इज अ स्वप्न, और द जागृत अवस्था, दैट जागृत अवस्था तो नहीं है अभी, बट रियल वर्ल्ड में जो था वो इसके लिए क्या बन गया, जागृत बन गया. अभी लेवल वन के लिए क्या बन गया, लेवल वन बिकम्स अ जागृत, लेवल टू बिकम्स द स्वप्न फॉर लेवल वन. लेवल टू के लिए लेवल टू बिकम्स द जागृत, लेवल थ्री बिकम्स द स्वप्न. लेवल थ्री के लिए लेवल थ्री बिकम्स द जागृत, लेवल फोर बिकम्स द स्वप्न. सो दैट वे, सो रेफरेंस बदल गया तो योर जागृत एंड स्वप्न की स्थिति बदल गई. तो इस तरह देखिए, लेवल जीरो के लिए माने प्लेन वालों के लिए लेवल वन, लेवल टू, लेवल थ्री, एवरीथिंग इज स्वप्न. स्वप्न के अंदर स्वप्न, स्वप्न ये आएगा निर्वाण प्रकरण में, जब हम लोग आगे बढ़ेंगे तो एक कहानी में आता है कि वो स्वप्न के अंदर स्वप्न, स्वप्न के अंदर स्वप्न, गादी ब्राह्मण की कथा वगैरह सब आएगा, तो आगे बात है, देखेंगे उसको कैसे वो स्वप्न के अंदर, स्वप्न के अंदर, स्वप्न के अंदर देखता है. वो जो एक इसमें देखा क्या हमने कि वो स्वप्न के अंदर स्वप्न देखता है, जब वो जाता है, और वो अभी तक आया कि नहीं पता नहीं, बिकॉज वो कंफ्यूज हो गया, बट लेट इट बी, दैट्स ओके, दैट्स फाइन. तो जी भैया, सॉरी टू डिस्टर्ब, जीवट का कहा, जीवट का कहानी भी तो स्वप्न के अंदर स्वप्न, स्वप्न के अंदर स्वप्न, जो अभी जो कमिंग घटना है जो वशिष्ठ का, उसमें भी तो वो एक एक सपना में वो एक एक जन्म लेते हैं.
करेक्ट करेक्ट, तो वही बता रहा हूँ कि आइदर हो चुका है या फिर आने वाला है। सो निर्वाण प्रकरण अभी तो बाकी है ना अपना, काफी सारा कुछ बाकी है, तो हो सकता है कि ये रेफरेंसेस आएगा आगे। हाँ तो दैट्स ओके, कोई बात नहीं, बट फिलहाल मूवी के पर्सपेक्टिव से देख लेते हैं। तो क्या हो गया, रेफरेंस चेंज हो गया, तो जागृत और स्वप्न चेंज हो गया एक दूसरे के लिए, बट देयर इज नो सुषुप्ति अवस्था। देन जो रेफरेंस यदि आप जीरो रखते हो, माने एरोप्लेन रखते हो, तो लेवल वन, लेवल टू और लेवल थ्री तीनों भी स्वप्न ही हो गए। एक स्वप्न के अंदर दूसरा स्वप्न, दूसरे स्वप्न के अंदर तीसरा स्वप्न, तो इस रूप में इसको देख सकते हैं। सो दैट वाज द आंसर फॉर संगीता जी प्रश्न। Yeah, thank you. If others would like to ask anything, they can go ahead. Otherwise, I will ask. मेरा प्रश्न है कि हम लोग क्या practical world में भी ऐसे हो सकता है? हम लोग जिस जगत में जी रहे हैं, ऐसे हो सकता है क्या सपने के अंदर, हम सपने के अंदर जा सकते हैं? जैसे मूवी में दिखाया कि वो लोग कोई मेडिसिन यूज किया तब आया, तब वो सपने के अंदर चला गया, फिर उसका एक्शन अलग हो गया, फिर लेवल टू में लेवल थ्री में गया, कि ऐसे प्रैक्टिकल वर्ल्ड में तो संभव नहीं हो सकता है कि हम अगर सपनों में जाए, फिर सपने के अंदर सपनों में जाएंगे, फिर दूसरा कुछ देखेंगे, फिर दूसरा मेरा एक्टिविटी होगा, ऐसे तो कोई संभव नहीं है। ये तो साइंस का करिश्मा है ना, जे वो लोग ऐसे माने वो ट्राई कर रहे थे जे ऐसे कैसे हो सकता है, मेडिसिन दो उसके फिर एनेस्थीसिया दो फिर उसको सपने का अंदर ये कर दो, वो तब जो उसका एक्शन होगी, हो सकता है कि उसका एक्शन अलग हो। सपने में तो जा सकते हैं कि सबको एक ही जैसे सपने में चले गए, लेकिन ऐसे ऐसे हम लोग का प्रैक्टिकल वर्ल्ड में कि संभव है, यही मेरा प्रश्न है। भी हम लोग जैसे स्वप्न देखते हैं है ना, तो वो स्वप्न के अंदर स्वप्न तो देख ही सकते हैं, प्रैक्टिकल वर्ल्ड की बात कर रहा हूं मैं, कि आप स्वप्न देख रहे हो और उस स्वप्न के अंदर और एक स्वप्न देख रहे हो, ये तो संभव ही है, ये तो हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है किसी के साथ भी ये स्वप्न। अच्छा चलो, इस बात की क्या गारंटी की अभी हम लोग बैठे और इसको बात करें, क्या गारंटी की स्वप्न नहीं हो सकता? कोई गारंटी दे सकता है? कैन एनीबॉडी गिव अ गारंटी कि अभी जो हम लोग चल रहा है ये स्वप्न नहीं है? कोई गारंटी है क्या? वो मूवी में तो उनके पास होता है गारंटी, वो घुमाता है, वो लुढ़क जाएगा तो बोलता है रियल वर्ल्ड में, वो लुढ़केगा नहीं तो स्वप्न में वो घूमता रहेगा। अभी वो कैसे होता है वो कोई तर्क नहीं है उसका। लेकिन हम लोग का सपना जब शुरू होता है वो जब उसका अंत होता है, जैसे कुछ झटका लगा तब सपना टूट गया है ना। सपने में कुछ झटका लगता है तब सपना टूट जाता है, तो मैं क्या उसका शुरुआत या उसका बिगिनिंग तो मैं याद नहीं कर सकती कि कब मेरा सपना शुरू हुआ था, कब मेरे अंत हुई। माने अंत जैसे कोई मूवमेंट होता तभी सपना टूटता है, जैसे मैं चलने की कोशिश किया या मैं पानी में डूब रही हूँ, मैं कुछ कर रही, तब जैसे कोई ये होता तब सपना टूट जाता है। तो मैं क्या शुरू से एंड तक सपनों को ठीक ठीक से मरण तो नहीं कर सकती हूँ? सपना तो कभी कभी एकदम पूरा दिमाग से गायब भी हो जाता है, क्या देखा था क्या नहीं देखा था, ये भी तो गायब हो जाता है ना। वही तो प्रश्न था संगीता जी का, पहला प्रश्न कि क्या स्वप्न और मेमोरी सेम रहती है क्या? तो नहीं, सेम नहीं होती है। स्वप्न में आपने देखा वो सारी चीज आपको मेमोराइज होगी, इसकी आवश्यकता नहीं है, बस वो अलग अलग चीज है। और होता है मेमोरी कैसे करते, कल मैंने मेमोरी के बारे में याद किया था, लर्निंग कैसे होती है, उसमें एक बात मैं मेंशन करना भूल गया, द टू टाइप्स ऑफ मेमोरी, द फर्स्ट मेमोरी होती है उसको वोलाटाइल मेमोरी कहते हैं। तो हर किसी का पहले जो हम लोग देखते हैं इट एंसर एंटर्स इनटू योर वोलाटाइल मेमोरी। वोलाटाइल मेमोरी 15-20 के महीने के बाद वो चली जाती है, इट इज इट्स लाइक योर रैम, कंप्यूटर को रिबूट कर दो रैम खत्म हो जाता है। रैम में कुछ क्या आता है, रैंडम एक्सेस मेमोरी इज जब ऑपरेटिंग सिस्टम चल रही है तब रैम होता है, आप उसको बंद कर दो तो नहीं। मेमोरी जो अपना स्मृति जिसको कहते हैं वो तुम्हारा वोलाटाइल मेमोरी इज लाइक अ रैम, एंड देन तुम्हारा हार्ड डिस्क जिसमें ऊपर परमानेंटली रहता है वो दैट इज योर स्मृति, जो तुम्हारा स्मृति, तो वोलाटाइल नहीं परमानेंट मेमोरी। परमानेंट मेमोरी इज योर हार्ड डिस्क, कंप्यूटर को रिबूट करो यदि वो हार्ड डिस्क में लिखा हुआ है तो देन यू विल रिमेम्बर इट। माने पढ़ा है तुमने, पढ़ा पाठ कर लिया, फर्स्ट टाइम पाठ किया तो वोलाटाइल मेमोरी में गया, नेक्स्ट टाइम पूछो वो पढ़ा तो याद नहीं आता, बिकॉज वो रैम में गया, इट नेवर बिकम अ परमानेंट, हार्ड डिस्क में नहीं गया।
लेकिन आपने क्या किया उसको 7 बार 10 बार 15 बार रिपीट किया, अभी क्या होगा वोलाटाइल मेमोरी से क्या हो गया परमानेंट मेमोरी में चला गया, परमानेंट मेमोरी चला गया तभी सोए सोके उठे फिर से पूछो पारा तो याद है, क्यों? बिकॉज इट हैज बिकम अ परमानेंट मेमोरी नाउ। तो वोलाटाइल मेमोरी और परमानेंट मेमोरी, मेमोरी के भी दो टाइप होते हैं, इट इज अ मेडिकल साइंस, वोलाटाइल मेमोरी और परमानेंट मेमोरी, सेम चीज विद रैम एंड हार्ड डिस्क, दैट इज ऑल्सो कंप्यूटर साइंस, उसमें भी ऐसे होता है। नाउ कमिंग बैक टू अवर ओन ड्रीम्स, तो अपने ड्रीम में भी क्या होता है, हम लोग कुछ चीजें ड्रीम का याद रख पाते हैं, कुछ चीजें नहीं याद रख पाते, याद ही नहीं रहता। या कभी कभी तो ऐसा होता है कि आपको पता ही नहीं कि आपने ड्रीम देखा, आप जागे जागे बात खत्म, अभी क्या हुआ कुछ पता नहीं, या कभी कभी पता रहता है एवरीथिंग। जैसे अभी वो यहाँ पे भी कैरेक्टर देखते हैं मूवी की तरह देखते हैं, वो उनको तो याद रहता है, दे रिमेम्बर इट, है ना। तो कुछ चीजें याद रहती है, कुछ चीजें याद नहीं रहती है, एंड दैट ऐसे ही तो है। और एक प्रश्न है, कभी कभी ऐसे क्यों लगता है कि कई घटना हुआ, कोई कुछ बोले, लगता है कि एक कभी पहले भी हो चुका था, जिस माने जस्ट लाइक दिस ऐसे हुआ था, ऐसे वो पूछे थे, ऐसे वो खड़े हुए थे, ऐसे वो ये घटना कभी फिर माने माने ये स्थिति में हुआ था कि ऐसे कुछ हुआ था कि ऐसे वो बोली थी, मैं भी ऐसे जवाब दी थी, ये जैसे लगता है रीमेक टाइप का लगता है मुझे, ये जैसे कोई घटना का रीमेक लगता है मैं देख रही हूँ। हाँ, ये वजह यही है कि आप शायद यही जिंदगी बार बार वही सही जीते रहते हो, यू आर स्टक इन अ साइकिल, तो कभी कभी उसकी याद आ जाती है कि अरे ऐसा हुआ है, तो ये तो संभव है, ये तो होता है, कई लोगों को ये अनुभव होता है कि तो मेरे को लगता है कि इट इज एग्जैक्टली लाइक आई हैव पास थ्रू दिस, ये हो चुका है इससे पहले, ये हो चुका है इससे पहले, ऐसा लगता है। तो देर इज ऑल्सो कॉन्सेप्ट ऑफ पैरेलल यूनिवर्स, तो यू आर प्रोबेबली doing the same thing in another universe, same तरीके से या अलग तरीके से भी कह सकते, तो वो जब क्रॉस हो जाते हैं तो यू फील लाइक अरे हुआ है, तो it has happened, और दो स्मृतियां आ जाती है कुछ क्षण के लिए, बट यदि उसको एक्सप्लेन करना चाहते तो उतना याद नहीं आता उसको, वी कैन नॉट जस्टिफाई इट और एक्सप्लेन इट, हाँ, लेकिन लगता है ऐसा हो चुका है, इट हैपेंस विद मेनी पीपल, कई लोगों के साथ होता है, मेरे साथ भी हो चुका है, तो इट हैपेंस लाइक दिस, अरे इट हैज हैपेंड लाइक दिस, ऐसा हुआ है, तो ऐसे अनुभव आते हैं, एक्सपीरियंसेस आते हैं। चलिए अगले प्रश्न की ओर बैठते हैं, कुछ प्रश्न है तो देख लेते हैं। या सो There was one more question here. It's just, I don't know. Why is cop has kept Mal under the prison? You know, that was one thing. And we saw the level when the train goes and then they come down and then the prison comes. You know, in that movie, it was shown it in that way. So when he went underground, then he could see with her, they both were there, the architect was also there, and they saw Mal there, you know, in that house they went, so why was she in that prison, in cops prison like that? हाँ, इसको देख लेते, समझ लेते कि वो क्या था। तो जैसे अपनी हार्ड डिस्क में हम लोग या कोई मूवी भी लगा देते हैं, तो मूवी में हम लोग क्या करते हैं, पार्ट वन ऑफ द मूवी, पार्ट टू ऑफ द मूवी, पार्ट थ्री ऑफ द मूवी, है ना, अलग अलग, एंड वी कैन स्किप इट, और इवन आजकल जो कार के रिव्यूज वगैरह बनते हैं, तो देयर इज अ सेक्शन इंट्रोडक्शन ओवरव्यू टेक्निकल स्पेसिफिकेशन, उसका ऑर्गेनिक रिव्यू, देन प्राइस का रिव्यू, तो यू कैन स्किप इट, यू इफ यू वांट टू गो टू डायरेक्टली, तो आपके दिखते हैं यूट्यूब में कंपार्टमेंट, उधर डायरेक्ट देख जाओ तो उधर से शुरू हो जाता है लाइक दैट। सो वो क्या रहता है कि अपने उसकी जो मेमोरी रहती है, खुद की जो मेमोरी रहती है, उसकी मेमोरी में उसने वो अलग अलग कंपार्टमेंट्स बना के रखे, ये कंपार्टमेंट में वो एक है, ये कंपार्टमेंट में जहाँ पे उसने वो एनिवर्सरी के वक्त गया था और वहां पर सुसाइड कर लेता है, एक कंपार्टमेंट, तीसरा कंपार्टमेंट वहां पे होता है कि जब वो ट्रेन वाला जो एविडेंस होता है उसको वहां पे स्टोर किया जाता है, दूसरा वाला जो होता है, इट्स लाइक जस्ट तुम्हारे मेमोरी के कप्पे है, तो इसलिए वो दिखाते समय ऐसे अपनी समझ के लिए दिखाते कि वो लिफ्ट में से जाता है, और इसलिए इट जस्ट फॉर अ सेक ऑफ अंडरस्टैंडिंग, ऑर्गेनाइज्ड तरीके से दिखाने के लिए, अदरवाइज तो वो
लिफ्ट दिखाई हो तो ओरिजेंटल भी हो सकता है, ऐसे तुम जा रहे हो एक अपार्टमेंट में चल के जा रहे हो, दूसरे कुछ भी हो सकता था। तो जस्ट वांटेड टू शो कि हाँ भाई अलग अलग कप्पे उसके है, दैट इज इट, उसमें और ज्यादा उसका कुछ महत्व नहीं। What was the meaning of the prison in which he is that Mal is there? Prison. Prison में रखने का मतलब क्या है कि वो क्या कर रहा है, उसकी जो मेमोरी है उसको लेट गो नहीं कर रहा, उसको छोड़ नहीं रहा है, तो उसने पकड़ के रखा है उसको, लेट गो नहीं कर रहा। लेट गो नहीं करे का मतलब है वो उसने प्रिजन में रखा है उसको, इज नॉट अलाउिंग इट टू बी फ्री। मैल तो वैसे भी नहीं है वहां पे, मैल इज एनी वे नॉट देयर, बट इसने अपनी इमेजिनरी मैल को बना के रखा है, is not allowing it to go. Mal is not there, Mal is gone. In a physical real world, Mal is dead. She is dead. But ye banda kya soch raha hai, she is alive. Where she is alive? In his memory, she is alive. Usne apni smriti ke andar usko zinda rakha hai. Ye, isliye bolte usko chhod. How can she, Mal kill Fisher then? How can she do that then, if she is no more? Correct. Yeah? Correct. या तो बताते हैं उसको, तो उसका थोड़ा देख लेते कि ये हुआ कैसे क्रोनोलॉजिकल, बिकॉज मूवी में क्या होता है फ्लैशबैक में बहुत सारी चीजें आती है, तो वो समझ में नहीं आता कि अरे कैसे कैसे। तो मूवी में हुआ क्या, दिस मूवी स्टार्ट्स विद कॉब एंड मैल एज अ वाइफ एंड हस्बैंड, बोथ ऑफ देम स्टार्ट एंड दे आर मैरिड, हस्बैंड वाइफ है, सो दे हैव किड्स, दो है, एक फिलिपा करके और एक दूसरा होता है जेम्स, से दोनों उसके बच्चे हैं। अभी दोनों बच्ची है, ये फैमिली है। अभी ये फैमिली क्या करती है, दोनों थोड़े ये थोड़ा माहिर होता है, तो वो क्या करता है कि ही नोज हाउ टू बिल्ड द स्वप्न, दोनों को कनेक्ट कैसे स्वप्न में कैसे जाना है दोनों को पता, इसको पता होता है। तो दोनों स्वप्न में जाते हैं एंड दिस स्वप्न में उन्हें क्या देखते हैं कि वी वॉन्ट टू स्टे टूगेदर, हम लोग बूढ़े हो जाएंगे। अभी बूढ़े हो जाएंगे फिजिकली बूढ़े होने के लिए तो टाइम लगेगा, लेकिन स्वप्न में तो कुछ भी देख सकते हैं ना। स्वप्न में देखने के लिए क्या है, अनलिमिटेड रिसोर्सेस है उनके पास, टाइम भी बहुत ज्यादा मिल जाता है, तो फास्टर चीजें होती है बिकॉज वहां पे लिमिटेशन नहीं है, सब माइंड का कोई लिमिटेशन नहीं है, तो माइंड बहुत ज्यादा तेज भाग सकता है। तो ये दोनों क्या करते हैं, स्वप्न में जाते हैं और वहां पे दे हैव लीव देयर लाइफ, वो पूरा अपना दुनिया वहां पे बसा लेते हैं, अपना घर बना लेते हैं, बूढ़े भी हो जाते हैं, एक दूसरे के साथ हाथ में घूम के भी जाते हैं। अभी नाउ दिस पर्सन मिस्टर कॉब नोज दैट दिस इज अ ड्रीम एंड ही वांट्स टू कम आउट ऑफ दैट ड्रीम, है ना। लेकिन मैल इज वेरी हैप्पी देयर, शी डजंट वांट टू कम, जस्ट लाइक बिकॉज नाउ फॉर मैल द ड्रीम हैज बिकम हर रियलिटी एंड वो जाना ही नहीं चाहिए। जैसे मैंने भी आपको कहा कि यार चलो ये ड्रीम है, तो आप बोलोगे चल छोड़ ना यार, लाइक मेरे को जिंदगी जीने ना, ये जिंदगी ना मिलेगी दोबारा कहोगे, फिर तो बोलते मेरे को मेरी जिंदगी जीने देने ना यार, पता नहीं कब मिलेगी कि नहीं मिलेगी। तो वो फंस चुका है, इसको इतना सत्य मानता है, इस बॉडी कॉन्शियसनेस को, इस दुनिया को इतना सत्य मान रहा है कि वो रियल समझ के उससे निकलना चाहता ही नहीं है, डजंट वांट। सो दैट इज द कंडीशन ऑफ द मैन। अभी इसको क्या करना है, कॉप को करना क्या है, कॉप को ये करना है कि इसके मन में ऐसी कोई आइडिया में डाल दो कि यदि ऐसे आइडिया डाल दो कि ये फिर ये जो चल रहा है, जो अभी चल रहा है, उसको स्वप्न माने और उसमें से बाहर निकलने का आइडिया उसके मन में क्या डाल देता है, यदि तुम अपने आप को मार डालती हो, इफ यू डाई इन दिस स्वप्न यू विल बिकम अलाइव इन योर जागृत अवस्था, वो उसके मन में। एंड हाउ डज कॉब इज सो श्योर, जब वो साइतो बाद में आके उसको पूछेगा कि आई वॉन्ट टू प्लांट आइडिया इन टू मिस्टर रॉबर्ट्स माइंड, वाई इज कॉब सो इम्पोर्टेंट, बिकॉज ही हैज ऑलरेडी ट्राइड द सेम थिंग दैट क्या आप ऐसा आइडिया किसी के मन में इंसर्ट कर सकते हो, यू कैन इंसर्ट सच आइडिया इन टू समवर्ड सबकॉन्शियस माइंड, ही हैज ट्राइड द सेम थिंग विथ हिज वाइफ ओनली। तो वो स्वप्न के अंदर क्या करता है, उसके अंदर वो आइडिया ईजाद कर देता है, लुक दिस इज अ ड्रीम एंड इफ यू किल योर सेल्फ इन दिस ड्रीम यू विल गो बैक टू द रियलिटी। होता भी वही है, फिर वो क्या करते हैं, वो ट्रेन का जो सीन है वो वहां पे बैठते दोनों के दोनों सो जाते हैं, ट्रेन आ जाती है और फिर देन दे इन द रियलिटी दे वेक्स अप, दोनों के दोनों को उठते हुए दिखाई दे रहा है, बट दिस इज शोन इन अ फ्लैशबैक, तो इसलिए वो समझ में नहीं आता है।
बट दिस इज हाउ द रियल स्टोरी ग्रोज. सो वहां पे ऐसे हो रहा है. फिर व्हाट हैपेंस आफ्टर दैट, जब वो दोनों के दोनों रियल वर्ल्ड में आ जाते हैं, व्हेन दे कम बैक इन द रियल वर्ल्ड. अच्छा, और एक चीज, वो उसको कैसे कन्विंस करता है कि ये जो स्वप्न है, तो मतलब उसने जो अपना जो भिंगरी जो रहती है, जो उसने किसने बनाई रहती है, उसने बनाई रहती है, अपना मैन ने बनाई रहती है, तो क्या करता है, उसकी तिजोरी में घुस के वो जो ये है उसको घुमा देता है उधर. तो अभी मैन जब नेक्स्ट टाइम जाके वो तिजोरी खोल के देखेगी तो उसको क्या दिखेगा उधर, वो लड़की हुई दिखनी चाहिए बट वो उसको क्या दिखे, घूमती हुई दिखे. उसको घूमती हुई दिखती है तो उसको पता लगता है कि यार दिस इज नॉट, ये स्वप्न है, एंड नाउ आई हैव टू गो बैक टू द रियल वर्ल्ड. दैट इज हाउ शी, दैट इज हाउ ही गोज एंड प्लांट इट. वो घुमा देता है उसको जाके, तो वो देखती है तो उसको लगता है कि अरे देन आई एम इन अ ड्रीम हियर, नाउ आई हैव टू गो बैक टू द रियल वर्ल्ड. बट होता देन करते भी वो लोग दो जाके ट्रेन, अभी ट्रेन भी इमेजिनरी है, वो इमेजिनरी है ना, स्वप्न में चल रहा है सबको. तो ट्रेन में दोनों सो जाते हैं और फिर उसके ऊपर से ट्रेन चलाते हैं, दे वेक्स अप टू द रियलिटी. नींद से जागते हैं वहां पे. प्रॉब्लम क्या होता है, एज ही हैज प्लांटेड दैट आइडिया दैट यू आर इन अ ड्रीम एंड व्हेन यू डाई दैट इज द ओनली टाइम यू विल गो बैक, गेट बैक टू द रियल वर्ल्ड. ये इट इट स्प्रेड लाइक अ कैंसर, बोलते उसके स्प्रेड लाइक अ कैंसर. तो वो उसके मन में घर करके बैठ जाती है दैट आइडिया, बिकॉज वंस इट इज प्लांटेड इट इज एक्सट्रीमली डिफिकल्ट टू टेक दैट आउट, extremely difficult, impossible. वही हो जाता है वो उसके मन में, वो उसके मन में वो समझती कि अभी जो ये चल रहा है ना, ये भी ड्रीम है. और now I have to go back to my real world. कॉब उसको बताते बताते थक जाता है कि अरे रियल वर्ल्ड ही है, यू डोंट डू फुलिशनेस, अभी तुम आत्महत्या मत करो. तो मानती नहीं हो, she doesn't understand that. वो कुछ कितना समझाता है उसको, वो मानती नहीं. और क्या करते, और एक मूर्खता भी कर देती है, मरने से पहले अपने लॉयर को कॉल करके बता देती कि he has threatened me, because she wanted to ensure कि ये भी मरे मेरे साथ. अभी दोनों मरेंगे तभी तो ना फिर रियल वर्ल्ड में जागेंगे उधर उसके अनुसार. बट वो कॉप तो मरता नहीं है. कॉप फिर वो क्या करती है, वो बिल्डिंग से कूद जाती है. दैट इज वेयर दैट सीन इज देयर ना, वो जाता है, वो दोनों की एनिवर्सरी होती है, फिर वो सामने वाली बिल्डिंग में जाके वहां पे और फिर कूद जाती है. अभी कूद जाती है, वो मर जाती है रियल वर्ल्ड में, शी इज डॉन. बट उसकी बेवकूफी की वजह से जो उसका इशू वांटेड टू इंश्योर कि इसको कुछ तो करके पुलिस पकड़ ले, ऐसे नहीं मरेगा तो पुलिस इसको फांसी दे दे तो फिर ही विल कम बैक टू माय वर्ल्ड. आर थिंकिंग इज लाइक दैट, शी थिंक्स लाइक दैट. तो फिर वो क्या आता है कि उसका जो लॉयर होता है बोलता है कि देखो ऐसा ऐसा हो गया, वो बनने से पहले ऐसा कर चुकी है, तुम भाग जाओ भी नहीं तो तुम्हें पुलिस पकड़ लेगी. दैट इज इज नॉट एबल टू गो बैक एंड मीट हिज किड्स. Now, who is taking care of his kids? His father-in-law. उसके जो ससुर होते हैं वो उसके दोनों बच्चों का ख्याल रखते हैं. फिर वो अभी दूसरे देश में है. फिर स्टोरी क्या बढ़ती है आगे, कि वो कोबल नामक एक कंपनी होती है, कोबल नामक कंपनी उसको कॉन्ट्रैक्ट देती है कि जाके ना तुम ये जो अपना साइटो है, इस साइटो के ऊपर तुम क्या करो, कुछ तो करो, उसके अंदर के जो सीक्रेट है उसको चुरा के लाके मेरे को दो. So now he is working as a cyber theft. Cyber माने माइंड का थेफ्ट, चोरी करना, माइंड के विचारों की चोरी करना, ये काम वो करते रहता है. तो जाके वो कोबोल ने जो उसका कॉन्ट्रैक्ट दिया रहता है वो साइटो के ऊपर अपनाता है उसको ना, साइटो के ऊपर अपनाता है. वो साइटो का भी चैंपियन होता है, वो भी जानता है, उसने भी अपनी इंटरनेट सिक्योरिटी काफी स्टैंडर्ड बना के रखते हैं. तभी वो उनको पकड़ लेता है. जब वो गिर जाता है तो कारपेट देखता है, कारपेट मेरे घर में तो उड़न, ये जो मखमली है यहाँ पे तो उड़न का है, तो ये स्वप्न है. तो ऐसे करके तो बाद में क्या दिखाया गया कि वो जो साइतो रहता है वो इसको कॉप को ऑफर देता है. क्या ऑफर देता है कि देखो मेरा एक काम करो, आई विल मेक श्योर कि तुम्हें मैं तुम्हारे बच्चे तक पहुंचाऊंगा. वंस यू कंप्लीट माय वर्क आई विल मेक अ फोन कॉल एंड देन तुम्हें फिर अमेरिका में कोई अड़ाएगा नहीं, मैं खरीद लूंगा उनको, पैसा देके ब्राइड देके आई विल बाय देम, नोबडी विल स्टॉप यू एंड यू विल कैन गो एंड मीट यूर अपने बच्चों से तुम मिल सकते हो. अभी वो उसको कॉन्ट्रैक्ट देता है कि वो फिशरमैन के अंदर तुम्हें डालना. तो दैट इज हाउ ऑल द थिंग्स देन हैपेंस. जो मूवी की जो शुरुआत है कि जो साइतो बुढ़ा हुआ बैठा है और काइतो, दैट इज द एंड ऑफ द मूवी. एंड ऑफ द मूवी को स्टार्ट में दिखाया है, एंड और दिखाते भी एंड में फिर से, तो कि जो साइतो बूढ़ा बन चुका है, बिकॉज वो कोमा में चला गया एक लेवल पे, तो दूसरे लेवल में वो बूढ़ा बन चुका है.
तो वो वहां पे जाके लेवल वन में जाके उसके घुसते हैं, उसको बताता है कि भाई तुम जो देख रहे हो तुम अपने आप को बुरे समझ रहे हो, तुम असलियत में जवान हो, प्लेन में बैठे हो, क्यों देखो ये घुमा के दिखाता है। तो बोलता है साइको, बोलता है ठीक है मैं भी समझता हूँ, दैट इज हाउ दे बोथ ऑफ देम देन दे कम्स बैक टू द एरोप्लेन। सो ये इन बिटवीन ऑल दैट व्हाट एवर द मूवी दैट यू सी कि जो अभी उसको ये करना है। अच्छा प्रश्न आता कि जो अपना इतना इंटेलिजेंट है, इतना ड्रीम बनाता, क्यों बनाता नहीं है ड्रीम अपने वो आर्किटेक्ट, क्यों नहीं उसको आरडीएन की जरूरत क्या पड़ जाती है? मतलब मैं ड्रीम बनाऊंगा, मैं डिजाइन करूंगा तो मैल को पता लग जाएगा, मैल इज देयर और मैल आके उसको डिस्ट्रॉय कर देते, मेरे को नहीं पता होना चाहिए बोलते तुमने क्या आर्किटेक्ट किया, इसके आरडीएन को हायर करता है, दैट इज द फंडामेंटल रीजन ऑफ हायरिंग। ओके दैट इज अ फंडामेंटल रीजन कि वो क्या करता है आरडीएन को हायर करता है ना, दैट इज द वन ऑफ द मेन रीजन, उसको करना पड़ता है, नहीं तो फिर उसको पता रहेगा, करता रहेगा तो मैल को भी पता रहेगा, मैल को पता रहेगा तो मैल का डिस्ट्रॉय कर देगी। मैल का रीजन क्या करता है, मैल क्या करना चाहती है, क्या करना चाहती है, उसको रियल वर्ल्ड से निकाल के जो ड्रीम वर्ल्ड में उधर ही उसको रोक लेना चाहती है, ही डजंट वांट हिम टू कम बैक टू द रियल वर्ल्ड, ये प्रॉब्लम है। सो इसकी वजह से ही हैज टू हायर आरडीएन। फिर बाकी के लोगों की क्यों जरूरत पड़ती है, बोलते आरडीएन के साथ साथ एक उनको ऐसा स्ट्रॉन्ग कोई एनेस्थेशिया चाहिए जो लेवल वन लेवल टू लेवल थ्री तक उसको सुला के रखे इतना लंबे तक एनेस्थेशिया, तो देन दैट यूसुफ कम्स इन टू पिक्चर, है ना। तो यूसुफ वो केमिकल जानता है तो एनेस्थेशिया होता है, उसकी वजह से उसकी जरूरत पड़ती है। देन उसके बाद में आर्थर रहता है, तो उसका फ्रेंड रहता है, दोनों तो स्टार्टिंग से जो कोबोल का कॉन्ट्रैक्ट मिलता है वो दोनों मिलके उसको एग्जीक्यूट करते हैं इसके ऊपर, साइटो के ऊपर। साइटो इज अ कंपनी का एक एनर्जी सेक्टर के कंपनी का मालिक है, दोनों मिलकर करते हैं। तो आर्थर वैसे वहां पे उसका ही पार्टनर रहता है, आर्थर कॉप का पार्टनर रहता है। देन उसके बाद में फिर वो और एक बंदे को बुलाते जो होता है एम्स करके रहता है, उसको बुलाते हैं। एम्स क्या करता है, बहुरूपिया रहता है, यू कैन टेक द डिफरेंट डिफरेंट कैरेक्टर्स। तो देन वो ब्राउनिंग जो फिशरमैन का अंकल रहता है वो उसका कैरेक्टर लेता है, दैट इज दे रिक्वायर एम्स। और फिर जो खुद साइको भी रहता है वो भी ड्रीम में घुस जाता है। सो दीज आर ऑल द कैरेक्टर जो मूवी में लेवल वन से, एंड देन फिर लेवल वन लेवल टू लेवल थ्री लेवल फोर पे रुकता कौन है, तो बोलते हैं लेवल जीरो जो रहता है वहां पे कौन डालता है इनको सपने में, तो बोलते हैं वो जो पायलट रहती, पायलट नहीं जो वेटर नहीं रहती, क्या बोलते हैं उसको, एयर होस्टेस जो है वो करती है, सब लोग सपने में चले जाते। सो एयर होस्टेस इज द वन हु इज इन जागृत अवस्था, हु इज कंट्रोलिंग दैट मशीन, जो उनकी मशीन रहती है। फिर नेक्स्ट लेवल पे कौन रहता है जागृत में, जो यूसुफ जो कार चलाते रहता है, वैन चलाते रहता है, वो जागृत रहता है, और बाकी सबको वो स्वप्न में डाल लेता है लेवल टू के लिए। लेवल टू में कौन जागृत रहता है, आर्थर जो रहता है वो जागृत रहता है, और फिर वो क्या करता है बाकी सबको लेवल थ्री में डाल देता है। तो लेवल थ्री में कौन जाते हैं, लेवल थ्री में जाता है फिशरमैन, लेवल थ्री में जाता है वो एम्स, लेवल थ्री में जाते हैं कॉब और आरडीएन, और मैल तो होती ही है उसके अंदर, जितना अंदर घुसो उतनी मैल तो होती है। तो दीज आर ऑल द फाइव कैरेक्टर जो है, और फिर बाकी के सब लोग जिनको मारते हैं, दैट इज ऑल द इंटरनल सिक्योरिटी मैकेनिज्म ऑफ फिशरमैन की इंटरनल सबकॉन्शियस सिक्योरिटी जो उनको अटैक करती है। तो ये सब चीजें दिखाई दी। देन अच्छा फिशरमैन इनके साथ क्यों देता है, तो लेवल वन में जब उसको किडनैप करते हैं तो वो लेवल टू में घुसने के लिए उसको क्या करते है? दिखाते हैं कि आई एम द वन हु इज योर इंटरनल सिक्योरिटी, ऐसा उसको कन्विंस कर देता है कॉप, है ना। तो फिर वो कॉप का साथ देने लग जाता है, क्यों साथ देता है, वो कॉप को ही अपना ये वेल विशर मानता है, इस तरह से लिखा है। तो काफी सारे इनसे इंटीग्रल चीजें, कुछ नहीं समझ में आता तो प्रश्न पूछे जा सकते हैं, फिर हम लोग उसको और क्लियर कर पाएंगे इस तरह से। तो क्रोनोलॉजी ये है, दिस इज द क्रोनोलॉजी। बट वो मूवी में क्या करते हैं ना, फ्लैशबैक में दिखाते रहते हैं इन बिटवीन समवेयर, तो समझ में नहीं आता। जैसे वहां पर मैल ने कूदने का कोशिश करती है, कूदने की और अपने छलांग लगाने की, सुसाइड कर ले, और इसको भी बुलाते हैं, तो ऐसे हो सकता है क्या, जब दोनों मर जाएंगे, दोनों जैसे गुरुजी बोलते हैं ना कि आफ्टर द डेथ यू विल, जब तुम्हारा ये सोल जाएगी, तुम्हारा जितने आत्मीय परिजन है सबके साथ तुम्हारे भेंट होगी, तो ऐसे होता है क्या कि मैल मर गई
फिर कब भी मर गया तो दोनों फिर आफ्टर द डेथ दोनों एक जगह में कैसे हो सकता है कि दोनों का सोल तो उस समय तो इन्फिनिटी में जाके विलीन हो जाएगा, फिर वो तो दूसरा जन्म भी ले सकता है, कैसे वो लोग मिलेंगे? हाँ, तो आइडिया यही है कि एक स्वप्न के अंदर दूसरा स्वप्न देख रहा है, दूसरे स्वप्न के अंदर तीसरा स्वप्न, तो एक स्वप्न में डेथ हो जाती है तो यू गो बैक टू योर प्रीवियस ये, और यू स्टार्ट वॉचिंग नेक्स्ट स्वप्न, जैसे पद्म राजा के साथ होता है। पद्म राजा की जब इसमें डेथ हो जाती है तो ही डजंट गो टू वशिष्ठ ब्राह्मणास ये ना, वो वासना की वजह से ही स्टार्ट लुकिंग द नेक्स्ट विदुरत राजा का स्वप्न देखने लग जाता है। तो ये अपनी वासनाओं के ऊपर डिपेंड करता है कि चित्त के ऊपर डिपेंड करता है आप वेयर यू। यहाँ पे तो ऐसे डिजाइन है स्वप्न लेवल वन लेवल टू की यहाँ पे एक पे डेथ हो जाएगी तो यू कम बैक टू द प्रीवियस, यहाँ पे डेथ हो जाएगी तो यहाँ पे यू कम बैक टू द प्रीवियस, और एल्स एक झटका लग जाएगा तो स्वप्न टूट जाएगा, स्वप्न टूटेगा तो यू कम बैक टू द रियलिटी। दोनों मैकेनिज्म से हो सकता है या तो। अच्छा, यहाँ पे एक भी बात और बताई गई है कि वो करने के लिए उतना एनेस्थेशिया लो होना चाहिए कि तुम्हें यहाँ पे आ गई तो तुम उधर जाग जाओ, लेकिन यहाँ पे एनेस्थेशिया तो बड़ा लंबा होता है, तो ऐसे में क्या हो जाएगा, वो नेक्स्ट लेवल पे कोमा में चला जाएगा, कोमा में फंस जाएगा, बिकॉज अभी होना चाहिए कि उसको जागृत अवस्था में आना चाहिए रियल वर्ल्ड में, वो तो जागेगा नहीं उधर बिकॉज द एनेस्थेशिया का प्रभाव बहुत ज्यादा है, तो ही विल स्टक इन टू द कोमा फॉरएवर, वो उधर ही अटक जाएगा, फिर वो कभी जाग ही नहीं पाएगा इधर। यहाँ पे तो कोमा में बॉडी समझेंगे, कोमा में ही विल नेवर कम बैक टू द रियलिटी, वो स्वप्न में ही अटक जाएगा उधर। एंड वी हैव सीन द केसेस ऑफ कोमा ना, कोमा हो जाएगा, कोमा में क्या करते हो, कुछ रिएक्ट ही नहीं, अपने लिए तो चलती रहती लेकिन बॉडी चलती रहती, बट अदरवाइज तो बस कोमा में, ये प्रॉब्लम है उन्होंने इसे दिखाया, बिकॉज ऑफ दैट एनेस्थेशिया का इफेक्ट इज सो हाई, वहां पे यदि हो जाती तो यू विल नॉट कम बैक टू द रियल वर्ल्ड। मतलब जोग वशिष्ठ का जो लोलेशन है, जब तक मेरा चित्त का या वासना का नाश नहीं होगी तब तक मैं उनसे जाके या चैतन्य में जाके नहीं मिल पाऊंगी, यही मैं लास्ट अल्टीमेटम है, दैट इज द लास्ट अल्टीमेटम, कि तुम्हें तुम्हारे देह को छोड़ने पड़ेंगे, दोनों देह को विदेह मुक्ति के लिए और सदेह मुक्ति के लिए भी उसे ट्रांसेंड करने पड़ेंगे। यू कैन स्टिल एक्सपीरियंस दैट चैतन्य, let it be there but you transcend it, you don't feel attachment with that, you don't consider you are that, aro knowledge ke sath kar sakte ho aap ki nahi mujhe nahi rehna isse attached, I am not this body, to baat samajh mein aati hai baad mein ki nahi I am not this body, hai na, clear hai na, aaj to clear hai ki I am not this, am I just this body, no I am not, lekin pehle to lagta tha bahut ki I am only this body, only pure body conscious nahi mein jeete the, abhi nahi jeete na body conscious mein, abhi sharir ke sath। आपने कुछ दिन पहले बोले थे ना कि हम लोग विदेह मुक्ति का साधना ये नहीं कर सकते क्योंकि हमें लौट के आना है, साधना और मुक्ति का कर सकते हैं लेकिन विदेह मुक्ति नहीं करना चाहिए, नहीं करेंगे ना, करने से करेंगे क्या, विदेह मुक्ति अभी तो नहीं वक्त है ना, जब वक्त आएगा तो कर लेंगे, अभी करना है क्या, जिसको करना है वो करे, बट कौन करना चाहता है, हु वांट्स टू डू इट, वक्त आएगा ऐसा कि छोड़ने का समय आएगा तो छोड़ देंगे, क्या बड़ी बात है, अभी तो है शरीर धारण किया तो उसको उपयोग करो, निरुपयोगी मत बनो, उसका कुछ उपयोग जो है उसका प्रारब्ध है उसको खत्म करो, क्यों आए हो यहाँ पे, फिनिश करो, लग जाएगा फिनिश हो गया तो फिर उसके बाद में क्या मैटर करता है। ऐसे कई बार आप आ चुके हो, कई बार जा चुके हो, किसी को कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, तो जो वक्त आएगा तब आएगा। Okay, so I'll ask you a question. When that architect comes into Cobb's dreams, she doesn't like some of the things of his, you know. She says that I don't like this and all, she tries to run that. So does that happen with us also? Like when we are living our life here, so if somebody comes into our dream or we go into somebody's dream, so it might happen that same thing also with us also. Do we sense that? किसका dream है? यहाँ पे किसका dream चलते रहता है? They all first enter into वो fisherman का dream चल रहा है यहाँ पे सब कुछ. They want to enter into the fisherman's dream, है ना?
तो इट डिपेंड्स अपन कि कौन किसके ट्रिप में जा रहा है. तो जो यहाँ पे ये भी प्रश्न होते हैं ना कि जैसे वो पद्मराजा के ड्रीम में लीलावती कैसे होती है, या पद्मराजा के ड्रीम में वही जो मंत्री वगैरह होते हैं वो कैसे होते हैं. मतलब उसका ड्रीम है, वो देखता है इधर, उसको देखने के लिए इधर कुछ चल रहा है, वो किसी और का ड्रीम चल रहा है, उधर कुछ चल रहा है, उसका ड्रीम चल रहा है, तो उसमें वही कैरेक्टर उसने देख लिया. तो आपके ड्रीम में तो आप कुछ भी देख सकते हो ना, आपके लिए लिमिटेशन कहाँ पे है? काल्पनिक है ना, काल्पनिक में लिमिटेशन कहाँ है? कल्पना में लिमिटेशन नहीं है ना, तो इसलिए यू कैन सी द ड्रीम. आप उनको ही रिप्लीकेट कर सकते हो चीजों को. तो आपके ड्रीम में आपकी पत्नी भी रिप्लीकेट हो सकती है, या आपके ड्रीम में और दूसरी पत्नी भी हो सकती है. इट्स अप टू यू, देयर इज नो कंपल्शन कि आपके वही पत्नी हो या आपकी उपपत्नी नहीं है, दोनों भी हो सकता है. बिकॉज इट्स अ ड्रीम, काल्पनिक है ना, काल्पनिक में तो कुछ भी हो सकता है. Then where the karmas come here? When it is everything is a dream, then where the karmas come here? Then? तो कर्माज इज बेसिकली क्या हो रहा है कि आपका जो चित्त है उसका एक जो स्मृति है उसके ऊपर आप संस्कार करते जाते हो, वो खत्म नहीं होते, दैट इज द प्रॉब्लम. वो रहते हैं तुम्हारे साथ, दैट इज व्हाट इज द कर्मा. लेकिन फ्री विल आपको दिया गया कि आप आओगे, अपनी वासना को, बिकॉज क्या है अल्टीमेटली क्या है, अपनी वासना की वजह से यू विल अगेन टेक अ न्यू शरीर धारण कर लोगे और उस जिंदगी को जीते रहोगे, वो चली गई और फिर से शरीर की मृत्यु हो जाएगी, फिर से तुम नई वासना के साथ. तो यू आर स्टक ना, यू आर स्टक इन अ विशियस लाइफ साइकिल. एंड हाउ मेनी इयर्स, कोई लिमिटेशन नहीं है, चलते रहो ऐसे, बने रहो इसमें, इसमें दुखों में. यही करते हैं ना वो जो चित्ताख्यान जो है, चित्ताख्यान में क्या बताया है, तो कि वो क्या करते हैं बंदे सारे के सारे जंगल में, खुद को ही मारते हैं, वो खुद के ही मारते हैं, खुद ही गड्ढे में गिरते हैं, खुद ही रोते हैं. फिर से वही वो वशिष्ठ रूपी विवेक उनको आके समझाता है, अरे क्यों कर रहे हो, खुद को ही क्यों मार रहे हो, बार बार क्यों करते हो, रुक जाओ, थम्बो, क्यों बाबा. वो सुनते ही नहीं बात, वो फिर से वही करते रहते, फिर से वही दुखों को भोगते हैं, फिर से वही. तो फिर हाउ मच क्या, कितना. वो जो भ्रमण पे आगे जाके निर्वाण कथा में आएगा भी, कोई वो भ्रमण ही करना चाहता है, अभी कितना भ्रमण करोगे, हाउ मच भ्रमण यू विल डू, कितना करोगे भ्रमण. देयर इज अ लिमिटेशन फॉर दैट ना. अच्छा लिमिटेशन है भी और नहीं भी है लिमिटेशन, ये वो तो अनंत काल तक चलता ही रहेगा ऐसा. तो यू वांट टू गेट स्टक देयर, कभी तो रुकोगे, कभी तो बोलोगे कि नहीं, डन बीन देयर डन दैट, और यू वांट टू डू द सेम थिंग अगेन, करते ही रहता, बिकॉज याद ही नहीं है पिछला कुछ, डजंट रिमेंबर द पास्ट, ही हैज बीन डूइंग द सेम थिंग अगेन एंड अगेन, एन नंबर ऑफ टाइम ही हैज ऑलरेडी डन इट, याद नहीं है, तो करते रहता फिर से वही, ये इशू है. तो उससे मुक्त होने के लिए यू टू बिकम अवेयर, सजगता ही एक एक ही मात्र चीज है, ज्ञान अंतर जो अंतर्मुखी होना, सेल्फ रियलाइजेशन एक ही चीज है कि उससे तो मुक्त हो पाओगे, अदरवाइज दूसरा कोई रास्ता नहीं है. यहाँ पे वशिष्ठ मुनि तो बोलते कि फॉरगेट अबाउट इट, देयर इज नो अदर वे, कुछ भी करके तुम्हें आत्मज्ञानी बनना ही पड़ेगा, फिर तो मार्ग अपना भक्ति का मार्ग अपनाते हो, कर्म मार्ग अपनाते हो, या तुम अपना ज्ञान का मार्ग अपनाते हो, योगा प्राणायाम का मार्ग, तो कोई भी मार्ग अपनाओ, अल्टीमेटली यू हैव टू बिकम आत्मज्ञानी, तभी उससे मुक्ति है, नहीं तो मुक्ति ही नहीं है. देयर इज नो मुक्ति पाने के लिए देयर इज नो अदर वे, ही इज वेरी क्लियर अबाउट इट, यू हैव टू कम बैक टू मुक्ति, सेल्फ रियलाइजेशन के लिए यू हैव टू अपने खुद को जानना, अपने चैतन्य में स्थित होना इज द ओनली वे. There is no other way. Yeah, thank you. One more question regarding the picture. Ki when they want to, insert that dream in fisherman's consciousness, like to, you know, karma. So it has to be a very positive way to put it inside, not a negative way, you know, ki baap ke against jaake kuch karna hai, aise nahi, but your father needs you to do something more, go away, go ahead, you know, like that they plan it, ki that positive thinking should come in that, and then only it will manifest from with it. And what are the three steps of the dream, how they, you know, do that with the fisherman? So even that was there. So how is that? How they do it?
in the three stages. तो पहले प्रश्न को देख लेते हैं. द फर्स्ट क्वेश्चन इज बेसिकली कि क्यों ऐसा कहते हैं. तो बोलते हैं कि जो नेगेटिव तरीका जो होता है कुछ करने का वो सस्टेन नहीं करता है. अधर्म का हमेशा नाश हो जाता है. तो वो सस्टेन नहीं करेगा. तो उसको क्या करो तुम पॉजिटिव तरीके से डालोगे तो देन ही विल मेक इट एज वो समझेगा उसको रियल तरीके से परसीव करेगा एंड देन इट विल सस्टेन है ना. और जो तीनों लेवल है उसमें वो सस्टेन करके जब वो रियल में जाएगा तो उसको सचमुच में लगेगा कि हाँ यार ऐसे ही मेरे पापा ही चाहते थे इसलिए वो डिसअपॉइंटेड थे. ही वांटेड मी टू डू समथिंग ऑन माय ओन. तो देन इट विल सस्टेन अदरवाइज. अदरवाइज नेगेटिव तरीके से डाले तो सस्टेन नहीं करेगा. अच्छा ये लोग प्लान कैसे करते हैं. तो बोलते उनका तरीका जो होता है प्लान करने का तीन लेवल पे करते हैं. तो पहले लेवल पे उसको किडनैप कर देते हैं. उसको कोड बता कोड जानने का प्रयत्न करते तो उसको रियलाइज हो जाता है कि आई एम बीइंग किडनैप्ड. ये उसको ये थे. दूसरा क्या करते हैं उसके अंकल उसको ये कर रहा है. अंकल को पता है उसको दोनों को ये करते तो उसको दे वांट टू मेक श्योर कि वो है तो बहु रुपया चाहिए वहां पे. तो ये सो अंकल का रूप धारण कर लेता है तो उसको फिर वो रियल लगने लगता है कि हाँ भाई अंकल को भी किडनैप कर लिया है इसको भी बहुत टॉर्चर किया और ये कोड तो बोलते कोड तो मेरे को पता ही नहीं अभी होता ही नहीं है कोड तो उसको पता कैसे रहेगा. तो उसको बार बार जानबूझ के वही कोड देते हैं. फिर क्या करते हैं उसको नेक्स्ट लेवल पे लेके जाते हैं. नेक्स्ट लेवल पे उनका इंटेंशन क्या रहता है उसके कॉन्फिडेंस को जीतना कि वी आर योर वेल विशर. तो वो कब उसका वेल विशर बन जाता है और बोलता है आई एम नाउ टेकिंग यू आई एम प्रोटेक्टिंग यू. किससे प्रोटेक्ट जो उसी के जो सिक्योरिटी रहते हैं उनसे ही मैं तुझे प्रोटेक्ट करता ऐसा उसको कॉन्फिडेंस दे देते हैं. That is the purpose of your level two. Level three में क्या करना होता है? Now they have given the code. वो बंदी भी वही code लिख के जाती है. तो उसको बार बार level one में भी वही level two में भी वही. Now they have given the code. उसको open क्या करना है? फिर उसमें क्या करते हैं? Next level पे जाके उनको क्या execute करना है? कि now he has to go there. Actual जो hospital में है और वहाँ पे hospital में जाके उससे बात करना है और वो तिजोरी में जाके code डाल के उस तिजोरी में क्या पढ़ना है? यही पढ़ना है. पापा से क्या बात कर रहा है? यही बात करना है कि आई वॉज डिसअपॉइंटेड विथ यू बिकॉज तुम अपना कुछ कर ही नहीं रहे हो. तुम्हें खुद का कुछ करना है. मैं तुम्हें चाहता हूँ कि तुम अपना कुछ का कुछ करो. और वही चीज वहां पे विल में भी जो वसीयत होती है उसमें भी वही लिखा होता है. वही उसको एक्सेस मिल जाता है. पढ़ लेता है. फिर उसके बाद में झटके लगते हैं. झटके से देन यू हैव सीन ना वहां पे झटका. पहला झटका कैसे लगता है? एक्चुअल में झटका ओरिजिनली वहां पे लेवल वन पे वो है तो लेकिन देखते वहां पे झटका कैसे लगाते हो तो हॉस्पिटल को उड़ा देते हो तो वहां पे वो झटका लग जाता है. दूसरे लेयर पे आर्थर जो रहता है उनको लिफ्ट में लेके जाता है और लिफ्ट को जब उसको उड़ा देता है बॉम्ब से उसके ऊपर के तो लिफ्ट गिरती जोर से तो वहां पे वो दूसरा झटका लगेगा. और यहाँ पे तीसरा झटका कहाँ पे लगेगा? जो वैन जो है वो पानी में गिर जाएगी तो पानी में लगे तो तीसरा झटका. तो दे विल वेकअप टू द रियलिटी. तो झटका लगता भी है. कुछ लोग रियलिटी में वेकअप भी होते हैं. कब जानबूझ के उधर ही रुकता है बिकॉज ही हैज टू गो एंड ब्रिंग द साइटो. साइटो लेवल वन में अटक चुका है बिकॉज उसकी मृत्यु हो जाती है लेवल थ्री में. साइटो की मृत्यु लेवल थ्री में हो तो लेवल वन में वो बूढ़ा बन जाता है एक्चुअली. तो इसको जाके उसको रिटर्न लाना है. इधर मत अटको लेवल वन में. तो फिर कब वो जो सीन जो दिखाया ना कि ही कम्स आउट ऑफ दैट वाटर एंड देन उसको फिर वो लेके जाते हैं तो वही हो जाता है. वो हैंड में गिरे हुए उसमें से वो निकाल के इधर वो लेवल वन में जाके साइटो को फिर बोलता है कि ये भी तुम जो देख रहे हो सत्य नहीं है. डोंट फील दैट कि तुम बूढ़े बन चुके हो. You are still young. You are still sitting in a plane. तो उसको convince करके फिर both of them भी झटका लगा के फिर वो आ जाते हैं इधर. That is how the movie concludes. फिर उसके बाद में तो फिर वो जाता है अपने बच्चों से मिलता है वो सब. Happily lived ever after वाली बात हो जाती है. So one more question was कि why couldn't he see the face of his children when he was previously till he goes and meets them. उससे पहले वो अपने बच्चों का चेहरा नहीं देखता था. He used to call them और वो भाग जाते थे अंदर. You know? Because वो दूर है ना उनसे तो अपने बच्चों का चेहरा देख नहीं पाए. तो उसके subconscious mind में वही छुपा है कि मेरे बच्चे का मैं चेहरा नहीं देख पा रहा. देख ही नहीं पा रहा ना असलियत में तो दूसरे देश में है. तो उसके बच्चे तो उसके ससुर के पास रहते. तो व्हाट इज इट ही मिसिंग? ही इज मिसिंग दैट कि मैं मेरे बच्चे का चेहरा देख ही नहीं पा रहा हूँ. वही है. तो वही इसलिए हर बार वो जब कोशिश करते तो उसको देखती नहीं उसकी तरफ. बिकॉज उसके मन में वही है. ही वॉन्ट्स टू गो एंड मीट हिज किड्स बट नहीं मिल पा रहे उससे. वो तो वही रहता है उसके उसमें भी वही दिखता है उसको हर बार जब वो कोशिश करता तो नहीं मिलता. कब ने एक जगह में बोला ना
कि सबको ही सोचता है कि मैंने मैल को मार दिए है, मैंने मैल को मार दिया तो इसलिए मैं बच्चे को नहीं देख पाऊंगा, तो इसमें क्या उसको पकड़ने का डर रहता है इसलिए ना वो दूसरे दूसरे सपनों के वाल में रहता है। हाँ, मैल मरती है तो मैल ने रिपोर्ट करके रखा होता है कि ये मेरे को मारने वाला है, कॉप मेरे को मारेगा, तो कॉप मारेगा तो उसकी मृत्यु के लिए वो जिम्मेदार कॉप को ठहराते हैं ना, किसकी वजह से, मैल नहीं वैसा प्लान किया रहता है, शी ओनली इन्फॉर्म्ड अ लॉयर मरने से पहले ये मेरे को मारना चाहता है, तो मर जाती है तो किस किसके ऊपर हत्या का आरोप किसके ऊपर आएगा, कॉप के ऊपर। हाँ, तो कॉप के ऊपर आएगा तो क्या आपको जिंदा रहना है तो यूएस छोड़ के भागना पड़ेगा उसको, तो भाग जाता है यूएस छोड़ के। ये अभी देखो छोटी छोटी बातें ना कि अपने को बड़ी मूवी को देखा, अरे तो अभी ऐसे करेंगे तो बच्चों को भी तो लेके भाग सकता था या बच्चों को बाद में भी तो बुला सकता था, वो सब छोड़ो मूवी बनानी है ना उसको तो ऐसे सोचेंगे तो मूवी नहीं बनेगी फिर यू कुड हैव कॉल्ड ना उसके बच्चे को तो लेके जा सकता था ना, बाद में भी लेके जा सकता था, बट वो मूवी नहीं है, ही वॉन्ट्स टू कम बैक टू द यूएस, यूएस में अपने घर में रहना है, अपने बच्चों के साथ यूएस में ही रहना है, तो इसलिए मूवी बनी है। जय उज्ज्वला जी का कुछ प्रश्न है? हाँ उज्ज्वला जी, प्लीज गो अहेड। थैंक यू फॉर दोस टेक अवेज भैया। मुझे पूछना था कि कैन नॉर्मल ह्यूमन बीइंग्स लाइक अस, जो उस लेवल तक नहीं गए हैं योग वशिष्ठ का नॉलेज पूरा अपने अंदर ले पाने के लिए, कैन वी डिवाइज आवर ड्रीम्स एंड ऑल ऑफ अस इन द सेम ड्रीम, ये सारा हाउ कैन यू पुट इट इन रियलिटी? I know to some extent hypnotherapists or psychologists, psychiatrists, they must be evolving because I am a pediatrician. So there is something like a mind ka jo hai, to wo psychologist rahenge, phir psychiatrist, phir hypnotist play a major role in changing one's mind. But how can we devise our dreams to imbibe all that positivity in us or for the future generation? तो देर इज अ रिसर्च दैट इज कैरिड आउट, द लेटेस्ट रिसर्च यहाँ पे है कि जो लोग अंधे होते हैं ना जन्म से, जो उनके जो अंधे रहते हैं उनको नहीं समझ में आता है, तो उन्होंने क्या किया, दे उन्होंने अपने ब्रेन के ऊपर एक चिप फिट किया, द चिप विच टेक्स द सिग्नल एंड ट्रांसलेट इट इन टू ब्रेन, और जो अपनी कॉर्निया से जो सिग्नल जाते हैं वो ब्रेन के जिस पार्ट को एक्टिवेट करते हैं और फिर अपने कुछ दिखता है, ऐसा हम लोग कहते हैं मेरे को दिख रहा है, दैट इज दिस सिमुलेटेड दिस एनवायरनमेंट, उन्होंने वहां पे ब्रेन के ऊपर चिप फिट कर दिया, तो अभी जो अंधे व्यक्ति है उनको दिखने लगा, उनको सिग्नल मिलने लगे, और बाहर के जो कॉर्निया हो तो वर्चुअल कैमरे से, जैसे अपने को वेब कैमरा डिजिटल सिग्नल, और डिजिटल सिग्नल लेते हैं वहां से, वो चिप के पास भेजते हैं, वो चिप उसको ब्रेन की जो सिग्नल समझते हैं उसमें ट्रांसलेट करते हैं, अंधे व्यक्तियों को दिखने लग गया। They tried this for 6 months and then उसके ऊपर और रिसर्च करने के लिए उन्होंने चिप को विड्रॉ कर लिया, and there is a more research happening on this. This is one example. Second example, virtual reality जिसको हम लोग कहते हैं, VR जो है, तो अपने यहाँ पे कुछ लगा होता है चश्मे के ऊपर, and then आप उसको देखते हो, आपके ब्रेन को समझ में नहीं आता कि वो सत्य या असत्य है, your brain cannot analyze whether the signals are coming from the outer world or it is just simulated environment which you are watching. अच्छा watching माने यहाँ पे तो सामने virtual reality आपकी आँखों के सामने, it can even surpass अपनी आँखों के और brain के बीच में कहीं पे ऐसी virtual reality आपके लिए create कर दे जाएगी, तो आपको तो पता ही नहीं लगेगा, ये matrix movie में भी होता है, matrix movie में कह दिया just lying down और कैप्सूल की तरह उनको यूज किया जा रहा है जस्ट टू फेच द एनर्जी फ्रॉम देयर बॉडी, बट इन बिटवीन देयर देख तो कुछ नहीं रहते, तो उनकी तो आंखें तो बंद ही होती है, फिर भी वो मैट्रिक्स में फिर घूमते रहते हैं उधर देयर, तो उसने क्या किया कि इन बिटवीन देयर आईज एंड ब्रेन उन्होंने मैट्रिक्स सॉफ्टवेयर को डाल दिया, तो दैट बिकम्स देयर रियालिटी, तो रियालिटी में घूम रहे कर रहे तो ये सब चीजें उन्होंने वहां पर रियल करके दिखाई है कि ऐसे उन्होंने किया मशीन्स में, ऐसा कर दिया ह्यूमंस के लिए, एंड देन देयर वो कैप्सूल में पड़े हुए। सो कमिंग बैक टू योर क्वेश्चन कि हाउ डू व्हाट इज इट दैट देयर फॉर अस हियर, हम लोग अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में इसको यूटिलाइज कैसे करें,
ना हिप्नोटिज्म वाले साइकेट्रिस्ट वगैरह करते हैं, अल्टीमेटली इन सारे ज्ञान का पर्पज क्या है कि माई लाइफ इज रियल हियर और मैं इस रियल लाइफ से अपने आप को मुक्त कैसे करूं, बिकॉज साइकेट्रिस्ट भी हिप्नोटाइज भी करते क्या है, उनको उस बंदे को फ्री करना होता है बिकॉज वो सफर कर रहा है और उसको अपनी सफरिंग से निकालने के लिए हिप्नोटिज्म का यूज किया जा रहा है, नॉट टू डू एनीथिंग बैड विद देम। मूवी में जो तो कॉप करता है उसको बर्बाद करने के लिए करता है, वो तो अलग बात है, वो छोड़ो, दैट्स नॉट, यू आर नॉट सपोज टू यूटिलाइज द पावर्स फॉर डूइंग सच ए बैड थिंग। यहाँ पे तो वो बैड करता है ना, वो फिशरमैन के साथ तो बैड ही किया उसने, अपने स्वार्थ के लिए फिशरमैन के साथ बैड किया, तो दैट वो तो मूवी में ठीक है, वो मूवी बनाने के लिए उन्होंने ऐसे कॉन्सेप्ट को समझ, तो आप क्या करो, वो हंस बनो, यू डोंट पिक अप दैट नाउ। आपके जीवन में आपको जो स्किल्स दिए है आपके ऊपर है कि उन स्किल्स को आप अच्छी तरह से यूज करते हो या उसको मिस यूटिलाइज करते हो, वो फ्री विल तो है आपके पास। तो हम लोग तो क्या करो, ऐसे स्किल्स अपने अंदर आते हैं तो यू यूटिलाइज इट फॉर डूइंग समथिंग गुड ना। फायर आपको दिया एलिमेंट, तो फायर से कुकिंग बनाना या जलाना है आपके ऊपर है। अब न्यूक्लियर एनर्जी, उससे तुम्हें एनर्जी जनरेट करना है या न्यूक्लियर से एटम बम बना के मिसाइल डालना है दूसरे के ऊपर, आपके ऊपर निर्भर करता है। यू हैव टू बी रेडी टू फेस द कॉन्सिक्वेंसेस, नॉट ओनली यू, अदर वर्ल्ड अदर अराउंड ऑल्सो विल फेस द कॉन्सिक्वेंसेस ऑफ दैट। ये अभी निर्वाण रकम जैसे आगे बढ़ेगा ये आएगा कि जो जो मुक्त है वो यदि वहां पे जी रहे तो सराउंडिंग एनवायरनमेंट में जो होता है उसका इफेक्ट उनके ऊपर भी, उनको भी भोगना पड़ता है, नहीं तो फिर गुरुदेव को क्यों भोगना पड़ेगा पेंडेमिक, ही स्टक वाई लॉकडाउन हिमसेल्फ, दो साल से क्यों अपने को लॉकडाउन करके रखे क्यों, तो मतलब मुक्तों को भी भोगना पड़ता है उसका, बिकॉज यू आर इन दैट एनवायरमेंट, आप उसको समष्टि में हो तो यू आर पार्ट ऑफ दैट समष्टि, तो यू हैव टू पे फॉर दैट, यू हैव टू गो बियर फॉर दैट व्हाट इज गोइंग ऑन अराउंड यू। तो इसके लिए तो हर किसी चीज का पर्पस क्या है, इज टू फॉर यू टू अंडरस्टैंड अप्लाई विवेक एंड अपने आप को फ्री करो। इसमें से क्या लर्निंग मिल रहे, काफी सारे टेक अवेज हमने देखे, बट वन ऑफ द बेस्ट लर्निंग क्या है, जो मैं अभी देख रहा हूं ये भी एक स्वप्न हो सकता है, ये पॉसिबिलिटीज ओपन अप हो जाती है इस मूवी की वजह से, योगवशिष्ठ की पर्सपेक्टिव से, योगवशिष्ठ से भी। इससे फायदा क्या होगा आपका, जो आप दुख में फंसे हुए हो, किसी के बारे में ओपिनियन बना लिए हो, व्हाट एवर सफरिंग्स यू आर गोइंग थ्रू, कैन वो सफरिंग सस्टेन करेगी यदि आपको पता लग जाए कि ड्रीम है, इट्स जस्ट अ गेम, उसे मुक्त हो जाओगे ना, होना तो मुक्ति है सबको, हु डजंट वांट टू बी फ्री, सबको मुक्त होना है सफरिंग से, सबको मुक्त होना है, ये तरीका है कि ये दिस इज अनदर वे ऑफ मेकिंग योरसेल्फ फ्री फ्रॉम दैट, यही तो है, सारे प्रयत्न उसी के लिए चल रहे, मुक्ति और मोक्ष, धर्म अर्थ काम मोक्ष, मोक्ष मुक्ति, फ्रीडम सेल्फ रियलाइजेशन, ऑल योर प्रयत्न भी और अप्रयत्न भी किस चीज के लिए डायरेक्टेड है, डायरेक्टेड टुवर्ड्स लिबरेशन, आप फ्री हो जाए, कब संभव है, बोलते ये मानव जन्म में संभव है, बिकॉज आपके पास बुद्धि है, आपके पास मन है, आप उसको यूटिलाइज कर पा रहे हो, आपके पास कुछ फ्री विल है, तो उसको यूटिलाइज करके नाउ यू बिकम फ्री, आप फ्री बन लो, तो यही है। Can we have the same dream? है उसने तो मशीन यूज की है, सारे सारे मशीन में एक जगह को कनेक्ट कर लेते हैं, एंड ऑल ऑफ देम वॉच योर सेम ड्रीम, दे आर ऑल पार्ट ऑफ सेम ड्रीम, बट देर इज अ फ्री विल ऑल्सो अवेलेबल, वट दे कैन डू, देर इज अ फ्री विल दैट इज अवेलेबल, बट ड्रीम जो समष्टि जो है वो डिजाइन किया है, तो एक ही ड्रीम, इसलिए वो आरडीएन लेवल वन लेवल टू लेवल थ्री डिजाइन करते हैं। अच्छा, हमारे केस में सब लोग क्या एक ही ड्रीम देख सकते हैं क्या, तो होता है कई बार, जैसे गुरुदेव ये जो इंसेप्शन जो है ना, ये गुरुदेव कुछ सोचते हैं, हाउ कम कई सारे डिवोटीज के मन में वही चीज आती है और कैसे सब लोग उसी के ऊपर काम करना शुरू कर देते हैं, हैव सीन, अपना तो जीवन का अनुभव है, हमने तो देखा हुआ है, अरे हम लोग जाके किसी अपने फ्रेंड को ड्यूटी को कॉल करते हैं, देखो ऐसा ऐसा करना है, बोलते ऐसा, मेरे को बोलते मेरे को भी सेम ख्याल आया,
हाउ डू यू सी दिस इट हैपेंस, कई बार होता है तो ये तो होता है तो बिकॉज वो इन्फ्यूज करते हैं इन्फ्यूज दैट सेम थॉट इन मी आई कैन गिव यू एन एग्जांपल इंदिरा शी कम्स हियर फॉर सिंगिंग नो अपने पास आती है तो शी सेड कि आई गो इन अनदर सेशन तो वहां पे वो मेडिटेशन चल रहा था तो मैं सोच रही थी कैसे छोड़ू क्या करूँ इधर छोड़ू उधर जाऊं ऐसे तो शी केम हियर इंद्राणी शी केम हियर एंड शी सेड द सेम मेडिटेशन वाज गोइंग ऑन आई लेफ्ट देयर एंड एग्जैक्टली एट द सेम पॉइंट आई हैव जॉइंड हियर इमेजिन लेकिन वहां पे जहाँ छोड़ा यहाँ पे आई है तो यहाँ पे उसको सेम मेडिटेशन दैट दिव्या टुक द दिस तो शी हैज ऑन द सेम मेडिटेशन एंड व्हाट शी लेफ्ट देयर गुरुदेव स्टार्टेड शी केम एंड शी जॉइंड हियर इन द सेम पॉइंट इमेजिन गुरुदेव कहते हैं कि सारे मेडिटेशन मैं ही लेता हूँ मेरे अलावा और कोई है नहीं तो तुम जाओ अपना बैठो तुम इंस्ट्रूमेंट बना दे अपने आप को तो मैं ही बोलता हूँ तुम लाउड स्पीकर बनो सिर्फ मैं ही बोलता हूँ तुम्हारे तो मैं ही मेडिटेशन सारे कंडक्ट करता हूँ तो ये तो मेरा भी अनुभव है जब आई वॉज देयर इन कल्याण शायद मैंने शेयर भी किया ऐसे पहले तो मैं कल्याण में था यशोदा मैम मेरे साथ थी उधर दैट टाइम यूज्ड टू कॉल हर वैष्णव आंटी वो यशोदा माँ उनका नामकरण तो बाद में जब वो आश्रम गए उसके बाद में हुआ तो फिर वहां पे ऐसे हम लोग बैठे थे मेडिटेशन कर रहे थे and that time meditation करने का source मैंने YouTube वगैरह ये सब कुछ नहीं था उस समय it was there but उसके ऊपर कोई meditation वगैरह ऐसे uploaded नहीं थे जैसे अभी हो रहे तो pandemic की वजह से और ज़्यादा बढ़ गया otherwise तो नहीं ऐसे नहीं होते तो उस वक्त फिर meditation करना माने कि you have to put a CD play करना के तुम करोगे तो CD play करके करोगे तो ये तो it requires electricity है ना तो electricity के ऊपर CD player में CD डाल के meditation हम लोग वी वेर डूइंग इट बट सबर देर पार फेलियर और तब तो मैंने मतलब मेरा बिल्कुल एक बेसिक कोर्स और एक एडवांस कोर्स इतना ही हुआ था एंड देन वी वर लिसनिंग टू योग पतंजलि योग सूत्र और वो सब कुछ तो चलता है उससे भी काफी उससे रिलेटेड भी काफी अलग अलग अनुभव है इफ टाइम कम्स आई शेयर दैट बट राइट नाउ लेट्स फोकस ऑन दिस एक्सपीरियंस तो वो मेडिटेशन फिर वो बंद हो गया तो फिर बंद हो गया तो पता नहीं मैं बोलना शुरू कर दिया उधर और फिर उसके बाद में मैंने वो मेडिटेशन पूर्ण किया तो इट वाज काफी इंटेंस 45 मिनट का मेडिटेशन चला काफी बहुत ज्यादा सब लोग ऐसे डूब गए फिर उसके बाद में उनका बच्चा बिरजू ही इज इन यूएस तो फिर उसके साथ हुआ तो उसके साथ बात हुआ तो उन्होंने बोला कि उस टाइम पर गुरुदेव वॉज कंडक्टिंग सेम मेडिटेशन विद द सेम वर्ड्स तो उन्होंने जो बताया कि ऐसा ऐसा यहाँ पे हुआ ऐसे कैसे संभव है तो बोलते हैं हाँ वो गुरुदेव होते ऐसे करते हैं he does that तो whatever I spoke here it was the same meditation which was गुरुदेव was conducting in US and same words that same words flown here तो ऐसे हुआ that's an example ऐसा होता है then हम जो है सब कुछ जानते हैं इसका another example was we were listening to अष्टावक्र गीता and अष्टावक्र गीता में मेरे को ना मेरे की मेरी आदत है देखो ये भी मैंने निकाल करके ये कब के नोट्स है जब हम लोग इंसेप्शन मूवी का ना हमने रिव्यू किया ना ये सब मैंने निकाल मेरी आदत है वैसे आई डू दैट तो अष्टावक्र गीता जब मैं सुन रहा था ना फर्स्ट टाइम तो मैंने ऐसे नोट्स निकालता था तो एक दिन क्या हो गया कि सुबह उठ के आना पड़ता ऐसे कभी भी अष्टावक्र गीता आपकी मर्जी से दूध में कभी भी नहीं दैट यूज टू हैव टू गो एंड वी लिसन विद द टीचर और एनी सीनियर पर्सन एंड डू योर साधना इन द मॉर्निंग 4 बजे उठ के 5 बजे फिर तभी सुनने को मिलेगा उस तक मिस हो गया तो मिस हो गया बाद में यू डोंट हैव एनी सीडी कुछ नहीं आपके पास कुछ नहीं है सुनने के लिए नहीं होता तो अवेलेबल ही नहीं था तब करना पड़ता था तब जाके मेवा मिलता था तो फिर वो था तो मेरा एक दिन ऐसा हुआ कुछ तो लेट हुआ होगा रात में लेट सोया TCS आई यूज्ड टू वर्क विद TCS दैट टाइम तो लेट सोया तो फिर सुबह 15-20 मिनट लेट हो गया उस सत्र ज्वाइन करने के लिए तो फिर माई वो एंड देन एक तो नींद नहीं हुई थी पूरी नींद नहीं ऊपर से 15-20 मिनट लेट तो आई वॉज इन एजिटेटेड स्टेट तो अनिता करके एक लड़की है जो आश्रम में ही है तो अनिता करके उसकी भी आदत थी ऐसे लिख के रखने की तो जब वो सत्र खत्म हुआ तो आई वॉज रनिंग आफ्टर हर टू कैचअप कि क्या मेरा क्या छूट गया टू कैचअप दैट तो फिर क्या लिखा है उसके लिए तो दिस इज व्हाट यशोदा मैम ऑब्जर्व उन्होंने देखा कि क्यों दौड़ रहा है इधर भाग रहा है छूट गया 15-20 मिनट का तो कौन सी बड़ी बात हो गई तो
तो आई फिर मेरे को बोली कि बैठ यहाँ पे, तो मैं बैठ गया उधर। तो उन्होंने ऐसे हाथ रखा, ऐसे आंखों के ऊपर हाथ रख के ऐसे आंखें बंद कर दी, बोले बोल तू सब कुछ जानता है। एंड जो गुरुदेव का पूरा 17 मैंने रिपीट किया, जो मैंने सुना ही नहीं था पहला 15-20 मिनट का, मैंने वो भी रिपीट किया। आई रिपीटेड दैट एवरीथिंग व्हाट मास्टर सेड। सो देयर आर सर्टेन थिंग्स व्हिच कम्स थ्रू ध्यान, यू नो दैट, आप जानते हो उसको, और गुरुदेव तुम्हारे थ्रू बोलते हैं। इसका यह बहुत, दिस इज मतलब अमेजिंग है, कोई किसी को बताए तो वो बोले फेक रहा है, बट अपना ये है कि यशोदा मां स्टिल एग्जिस्ट एंड शी हैज विटनेस दिस, उन्होंने भी इसको विटनेस किया। तो ये समझ में नहीं आती है लॉजिकली, बात होता नहीं है, बट इट हैज हैपन लाइक दिस, ऐसा हुआ है। तो ये जो अपने एक नारद भक्ति सूत्र में सुनाता नहीं, यथा गोपी का वृजन, बोलते कि ऐसा गोपियों के साथ होना हुआ था, तो हमारे साथ भी ऐसा हुआ। सो दैट इज वन सच एक्सपीरियंस। ऐसे होते रहते चीजें, काफी सारे गुरु स्टोरीज है, हर किसी के अपने होते हैं, ऐसे अनुभव होते हैं, देयर आर मेनी मोर देयर, जैसे जैसे रिलेवेंस आएगा तो वी कैन शेयर दैट। So, one more question, please. So, what does Vasishth Muni has the dream for all of us that we are joined here in Yog Vasishth, and we all are connected to that same dream. So, what is it? Mukta karna hai aapko bas. Unka to kaam hi. He keeps doing this, no? Vasishth Muni ka wo kaam hi hai ki tumhe mukta karna hai. Samachar ji ji bolte, aap to bolte hai na? बंधन या मोक्ष आदि भी कलना में ही रहता है। असल में बंधन या मोक्ष कुछ है ही नहीं, जब तक कलना में मेरा कलना के ये जो बोध हट जाएगा, तब देखोगे कि बंधन या मोक्ष बोल के कुछ है ही नहीं। बिल्कुल ठीक, तो बोलते ही रहते ना, प्रयत्न करते रहो, अप्रयत्न दोनों भी करो, प्रयत्न भी करो अप्रयत्न भी करो, उससे अज्ञान दूर होगा, मुक्ति मोक्ष मिलेगा, मिलने वाली चीज नहीं, आप ऑलरेडी ही फ्री हो, आप जो हो वो फ्री है। अब जो चल रहे प्रयत्न और अप्रयत्न दोनों जो चल रहे, वो अज्ञान को दूर करने के लिए चल रहा है, विद्या को मिटाने के लिए चल रहा है, या उसको ट्रांसेंड करने के लिए चल रहे, परे जाने के लिए। So what are the unlimited resources that unconscious mind has and how can we tap that? मतलब suppose हमको कुछ insert करना हो अपने dream है, तो how do we do it? हाँ, तो ये उल्टा है, यहाँ पे जो दिखा रहे कर रहे हैं वो तुम्हें ड्रीम देखने के लिए नहीं उत्पुत कर रहे, तुमको ड्रीम जो चल रहा है ये रियालिटी भी ड्रीम ही है, ये समझ में आना है, नॉट टू डिजाइन वन मोर ड्रीम, और ड्रीम डिजाइन इतने सारे ड्रीम तो डिजाइन कर चुके ऑलरेडी, तो क्या। हाँ, लेकिन इसके एनर्जी को टैप करना माने क्या, कि यू आर इनफाइनाइट सोर्स ऑफ एनर्जी, तो तुम अपने जिनमें जो कुछ भी कार्य कर रहे हो, सेवा करने के लिए हाथ में निकल रहे, तो बहुत बड़े बड़े कार्य कैसे होता है, तो बोलते यू डोंट नो योरसेल्फ, देन आप अपने आप को जानते नहीं हो, यू आर कैपेबल ऑफ डूइंग इट, आप करो जाओ, आप ओ हरी वो विराट स्वरूप धारण करो। कृष्ण का विराट स्वरूप ये नहीं था कि कृष्ण ही धारण कर लिए, बोलते तुम भी तो कृष्ण ही हो, तुम भी उस विराट स्वरूप को धारण कर सकते हो, तुम धारण करो, और फिर उसकी वजह से फिर कृष्ण विराट स्वरूप धारण करके क्या करते हैं, बुरा काम तो नहीं करते ना, अच्छा ही काम कुछ करते हैं, तो फिर तुम भी जाके कुछ अपने जीवन में कुछ अच्छा कार्य जो तुम्हें करना है, जो तुम्हारा प्रारब्ध है, इसके लिए तुमने शायद जन्म लिया, उसको जाके पूर्ण करना हो, काम करो अपना। तो उस काम करते समय जो तुम्हें जो दुविधाएं तुम्हारे मन में आती है, द्वंद्व आता है, संशय आते हैं, डाउट आते हैं, एनर्जीलेस फीलिंग आता है, पूर्णता नहीं आती, बोलते उस पूर्णता को प्राप्त करके फिर जाके अपने आप को व्यक्त करो दुनिया के सामने, जाओ तुम्हारा जो कार्य है उसको पूर्ण करो, नथिंग कैन स्टॉप यू, गो डू इट, यू आर इन दैट इनफाइनाइट सोर्स ऑफ एनर्जी विद यू, उसका एक्सेस देने के लिए यू रिमूव द इग्नोरेंस के जो पटल है उसको, अपने आप को सिर्फ बॉडी कॉन्शियसनेस मानोगे तो बॉडी की क्या लिमिटेशन है, बहुत सारी लिमिटेशन है, कुछ नहीं कर पाता है, एक लिमिटेशन के बाद बॉडी तो रुक जाता है ना, क्या कर पाता है बॉडी,
तो बोलते बॉडी कॉन्शियसनेस नहीं, उसको छोड़ो तो फिर वो तुम अपना जो अतिवाहिक शरीर चित्त के कॉन्शियसनेस पे आओगे। अभी चित्त के कॉन्शियसनेस पे देर आर नो लिमिटेशन, तुम कुछ भी कर सकते हो। सो यू टैप दैट एनर्जी एंड देन उसके एनर्जी के बाद में कुछ करना है तो करो, अपने प्रारब्ध खत्म करो। बट ऐसी स्थिति में अपने आप को लेके आओ बाद में कि कुछ करने लायक यहाँ पे है ही नहीं वैसे कुछ। और संकल्प शक्ति जो होती है, अच्छा करो अच्छा करो अच्छा करो, अच्छा क्या करोगे, क्या अच्छा करोगे? 10-10 अवतार होके गए उन्होंने, क्या अच्छा कर दिया और क्या बदल हुआ? कुछ नहीं, अभी भी वैसे ही है। तो रहेंगे दोनों चीजें, ऑलवेज इट विल बी देयर, इस नियति में रहेंगे। यू डू व्हाट यू वांट टू डू इन योर लाइफ, तो बोलते हो करो, प्रारब्ध को खत्म करो, अभी कुछ करने लायक मेरे लिए कुछ बाकी नहीं है, ये स्थिति में लाओ अपने आप को, तो बात बनेगी फिर, तभी तो ध्यान लग पाएगा। फिर क्वालिटी ध्यान तभी लगेगा जब अभी कुछ करने के लिए है नहीं मेरे को, तब जाके यू विल बी एबल टू मेडिटेट। और जब यू आर एबल टू मेडिटेट देन फिर क्या क्या होता है मेडिटेशन में, एवरीथिंग इज पॉसिबल। फिर आपके लिए कुछ नहीं बचेगा ना कि जो इम्पॉसिबल रहेगा, देर विल नॉट बी एनी वर्ड कॉल्ड इम्पॉसिबल इन योर डिक्शनरी, यू विल बी एबल टू डू थिंग्स। Yeah, that's a nice, you know, when you can do everything, you get a that a strength within, that confidence within you, that also comes, no? Exactly, you can do everything, isn't it? So that power comes. और वो मिल जाए तो फिर क्या करो? मेरे को छोटी सी कार दे दो, मेरे को ये बीबी दे दो, मेरे को गर्लफ्रेंड दे दो, ऐसे छोटे-छोटे मांगो, पसायदान मांगो, सारी दुनिया, दुनिया के लिए शांति, दुनिया को प्रेम, दुनिया के लिए आनंद, तो वो असायदान फिर मांगो, क्या मांगोगे छोटा छोटा, क्या करोगे? मेरे को ये देवता बना दो, मेरे को वो देवता बना दो, क्या करोगे? सबके लिए फिर मांगो, तो यही होता है फिर गुरुदेव का, तो यही विजन है सबके लिए, वही अहिंसा, सबके लिए शांति, तनाव मुक्त स्थिति, प्रेम, सद्भावना, वन वर्ल्ड फैमिली, यही तो मांगते है। उसी के लिए तो चल रहा है 40 साल से जो भी चल रहा है। एक जगह में जोग वशिष्ठ में रामचंद्र जी ने वशिष्ठ जी को पूछते हैं कि आप जो हर समय बोलते हैं मन बुद्धि चित्त अहंकार ये सब का नाश करके तुम आत्मदेव में आत्मभाव में आ जाओ, तब तुम देखोगे कि यह जाओ। तो उनका प्रश्न है कि जब मन बुद्धि चित्त अहंकार सब कुछ का अभाव हो जाएगा, तब जो शेष सत्ता रह जाता है तो वो उसका भान मुझे कैसे होगा? ऐसे रामचंद्र जी ने पूछते हैं कि मैं अपने आप को सारे विश्व में देखूंगा, वो कैसे होगी, उसका भान मुझे कैसा होगा, कैसे होगा? इट इज लाइक सेल्फ इज बिकमिंग अवेयर अबाउट सेल्फ। आप स्वयं आपको स्वयं को जानने के लिए सक्षम हो, और उसके अलावा और कोई नहीं जान सकता। नोबडी एल्स कैन नो यूर सेल्फ, यू आर द ओनली सेल्फ हु कैन नो देम सेल्फ, देर इज नोबडी एल्स कैन नो दैट। तो वो कैसे होगा उसको? बस इट्स जस्ट सेल्फ, वो प्रकाश है, प्रकाश को पता लग जाता है कि प्रकाश मैं ही हूं, वही बात है। तो खुद ही खुद को लग जा समझ में आ जाता है कि यार मैं यही हूँ। जैसे बाद का जो घटना आती है उनमें उनको भी भान होता है लास्ट में कि सारा विश्व में मैं ही हूँ। हाँ। इतने सारा जो स्वप्न में जन्म लिए है तो सारा विश्व में तो मैं ही हूँ। बिल्कुल ठीक है। तो पहले वही शुरुआत में आई एम समथिंग, यू हैव टू ड्रॉप दैट, फिर आई एम नथिंग, मैं कुछ नहीं हूँ, तो सब कुछ ड्रॉप हो जाएगा, फिर सब कुछ नेति नेति सब कुछ आई एम नथिंग, एंड देन फिर जब रियलिटी में जाओगे तो आई एम एवरीथिंग, तो फिर सब जगह पे मैं ही हूँ, मेरे अलावा कुछ है नहीं, अद्वैत में आ जाओगे। देखो वो स्थिति है तभी बोल पाते हैं, तभी बोलते कि भगवान मैं ही हूँ, और तभी बोल पाते कि तुम भी तो हो, आप भी तो भगवान ही हो। कौन बोल पाता है ऐसा इतना ऐसे कन्विंस से? एंड वो मेर शब्द नहीं है ना, सिर्फ ही मीन्स इट एंड दैट बिकम्स द रियलिटी फॉर यू। तुम भी भगवान स्वरूप ही बन जाते हो,
बना ही दिया ना, देखो ना आर्ट ऑफ लिविंग कितने सारे टीचर है, कितने लोगों के लिए, आप जाओ जरा आर्ट ऑफ लिविंग के टीचर बन जाओ, लोग आपके पैर पड़ेंगे आपके करते ही है। नवचेतना कंडक्ट कर लो, जाके देखो थोड़ा विलेजेस वगैरह में जाओ, यहाँ पे तो अर्बन वगैरह में तो इतना लोग एक उतना भक्तिभाव होता नहीं, बट आप जाओ विलेजेस में नवचेतना कंडक्ट करो, लोग पैर पड़ेंगे आपके लिटरली, भगवान मानेंगे आपको, आप उनके भगवान। संत ज्ञानेश्वर जो है हो चुका है यहाँ पे ना, इट्स अ गॉड, साई बाबा इज अ गॉड, लुक एट पीपल अराउंड, लुक एट गुरुदेव, ही इज अ गॉड फॉर मेनी ऑफ देम, है ना। सो ही इज मेकिंग यू अवेयर, यू आर ऑल्सो सेम, यू आर ऑल्सो सेम, अलग नहीं हो, मुझसे पृथक नहीं हो तुम, मेरा ही, मैं ही हूं तुम भी, ये बात को जानो समझो, देन उसके बाद में देखो ना फिर लाइफ कैसे, लाइफ बिकम्स अ सेलिब्रेशन। देखो ऐसे वर्ड नहीं है, दीज आर नॉट डे, अभी वो सिर्फ ऐसे वर्ड नहीं है, लाइफ बिकम्स अ सेलिब्रेशन मीन्स असलियत में लाइफ बिकम्स अ सेलिब्रेशन फॉर यू, वो मुस्कान आपकी कोई छीन नहीं पाता है, वो यू आर स्माइलिंग इन एवरी सिचुएशन, यू आर एबल टू डू दैट। आपके कोई बोल दे कि जाओ हिमालय को हिला दो तो यू विल से बस, इतनी सी बात, यू विल बी एबल टू डू दैट। अब 17 के बाद चले मत जाना हिमालय को हिलाने के लिए, दैट इज नॉट व्हाट इज रिक्वायर्ड, बट देयर इज नो लिमिटेशन फॉर यू। हां तो फिजिकली इनएबिलिटी भी काम करता है ना, फिजिकली इनएबिलिटी आ जाते हैं वहां पर, तो बात को समझना कि फिजिकली यू कैन नॉट मूव इट। चलो ठीक है, आज के सत्र को यहाँ पे रोक लेते हैं, ताकि पुनः एक बार कल मिल पाए। जय गुरुदेव।